So today's lecture is about post-independence consolidation in India, and here we go to cover communalism, caste, and untouchability. So communalism, caste, and untouchability, it's a social malaise. एक तरह का आप कह लीजिए कि so there is a problem in society, and that can be understood from the point of view of the way society has evolved. Let's go and understand the history, why it has happened. और इसके साथ साथ मैं इसके बीच में आपको कुछ stories भी बताऊंगा कि क्या exactly हुआ था and how this problem reached to this level. So communalism एक ideology है, it's an ideology based on the belief. So communalism एक ideology है, वो इस उसका belief system ये कहता है that a different religious group, society is divided into different religious group. और ये जो religious group है, इनके economic, political, social and cultural interests are different, they diverge, wo different hai, they diverge. At the same time, the difference is so huge that they might be antagonistic to each other, aur antagonistic honge and itna antagonistic honge that they cannot live together, rather they will become hostile to each other because of the religious differences. So that is what communal ideology or communalism as an ideology talks about. Kya ye sahi hai, kya nahi hai? Well, in society, society, the idea of development, the idea of harmony, the idea of living together is driven by various ideologies. India as a country we have adopted secular ideology, or you can say secularism. And secularism in ideology wo ye believe karta hai that religion is more of a private affair. Jo religion hai ek tarah ka private affair hai, and every individual is supposed to follow religion, and state will run the country, and it will ensure that nobody is distinguished or differentiated on the basis of religion. Religion ke aadhar pe koi hum kisi tarah ka hum tushtikaran ya kisi tarah ka hum aapse galat vyavhar ya kisi tarah ka aapko preference ya appeasement ya is tarah ka nahi karenge. That is what this ideology believes in. Now secularism as an idea has always been there in Indian society. Vasudhaiva Kutumbakam, sarva dharma sambhav, to ye sari baatein pehle se thi. ये अलग बात है कि मॉडर्न सेकुलर का डेफिनेशन, सेकुलर सोसाइटी का डेफिनेशन केम फ्रॉम द वेस्ट नेशन, और उन्होंने कंप्लीट सेपरेशन ऑफ चर्च एंड स्टेट की बात करी कि चर्च और स्टेट होता क्या था. इफ यू गो इन द मिडिवल हिस्ट्री, अगर आप मिडिवल हिस्ट्री में जाते हैं तो चर्च यूज्ड टू, इफ यू गो एंड रीड द मिडिवल हिस्ट्री ऑफ यूरोपियन नेशन, चर्च वॉज सो स्ट्रॉन्ग दैट चर्च यूज्ड टू डिसाइड आपको कैसे रहना है, आपको बिजनेस कैसे करना है, आपकी पर्सनल लाइफ. यू कैनॉट क्वेश्चन द गॉड, God, will decide everything in the world. Bible is the most important, book which will guide this. Whatever is written in the religious scriptures, they cannot be questioned. Agar aap question karoge to wo blasphemy hoga, aur agar wo blasphemy hoga to aapko execute tak kiya ja sakta hai. That was the level of intolerance there was society. Society mein, but then eventually the modern age came, the modern thinking came, the liberal thinking came, aur inhone question kiya. Inhone kaha ki bhai, मैन इज बॉर्न फ्री. हम लोग वाई वी टॉकिंग अबाउट कि जब हेवन में जाएंगे तो ऐसा होगा, वाई डोंट वी टॉक अबाउट नाउ, हम अभी की क्यों नहीं बात करते हैं, अभी जो चल रहा है हमारे बीच, हम कैसे रहेंगे, हम कैसे उठेंगे बैठेंगे. या फिर साइंटिफिक टेम्पर आने लगा, वेयर यू स्टार्ट यूजिंग लॉजिक एंड रैशनैलिटी, आप क्वेश्चन करने लगे. एंड दैट इज हाउ द रिलीजन ऑफ प्रोटेस्ट स्टार्टेड, जिसको हम प्रोटेस्टेंट बोलते हैं. सो वी हैव कैथोलिक्स, वी हैव प्रोटेस्टेंट, वी हैव मेथोडिस्ट, सो वी हैव मल्टीपल, within the Christianity, हमारे multiple belief system हैं. So, and that is how, and when eventually religious wars हुए hundreds of years तक, और उसके war के बाद a kind of a state came जहां सब लोगों ने accept कर लिया that हमारे individual या country, the political, social, economic, cultural, कोई भी हमारी जो life होगी, that will not be decided by religion. Religion ये नहीं तय करेगा कि कैसे रहना है, क्या करना है, business कैसे करना है, economics कैसे चलेगी. Rather, everything will be driven by logic, rationality, rules, regulation, modern democratic system. Or religion, agar hoga bhi, to wo private space mein hoga, individual ka space hoga. Religion will not play that role. So that is how the secular concept West mein aaya. Now, Indian secularism was always there. Now, India has been a country jahan par different religion ke log hamesha saath rahe hain. And hence, we did not need a lecture from West ki hume kaise rehna hai. But yes, based on what happened in Western nation, we created our own model of secularism. और इस model में हमने कहा कि हम जो already चलता आ रहा है उसी में हम religion में
सर्वधर्म संभव, एवरी रिलीजन विल बी गिवन इक्वल अपॉर्चुनिटी, स्टेट हर रिलीजन को इक्वली ट्रीट करेगा, दे विल नॉट यू नो पैटर्नाइज एन रिलीजन, किसी रिलीजन को सपोर्ट नहीं करेगा ना किसी रिलीजन का अगेंस्ट जाएगा, वेदर इट इज मेजोरिटी और माइनॉरिटी रिलीजन. बट एट द सेम टाइम देयर वर पीपल यू नो विद इन द फ्रिंज एलिमेंट्स और द पीपल हु यू नो हु फेल्ट दैट कुछ प्रॉब्लम है बिटवीन डिफरेंट रिलीजियस ग्रुप, एंड दैट मेनली वॉज बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स. बिकॉज इंडिया में अगर आप रिलीजन देखोगे तो दो तरह की रिलीजन थी, वन वर इंडिक रिलीजन. इंडिक रिलीजन वो थी जिनका ओरिजिन इंडिया में ही हुआ, ओके, एंड देन वर द रिलीजन विच वर नॉन इंडिक विच केम फ्रॉम आउटसाइड. ठीक है, सो इंडिक रिलीजन में हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, सो या सिखिज्म, सो दे हैड ऑफशूट फ्रॉम हिंदुइज्म ओनली. सो इंडिक रिलीजन में प्रॉब्लम आपको कम देखने को मिलती है, नॉन इंडिक रिलीजन में आपको प्रॉब्लम जो ज्यादा देखने को मिलती है. सो द पीपल हु बिलीव इन दिस एंड दे गो टू द रेडिकल लेवल कि हमारा रिलीजन आपका रिलीजन अलग है और हमारे बीच डिफरेंसेस इतने वाइड हैं कि हम लोग साथ रह भी नहीं सकते हैं, बिकॉज हमारी जो लाइफ है वो दैट विल बी डिसाइड बाय द रिलीजन एंड रिलीजन विल डिसाइड. फॉर एग्जांपल आप इकोनॉमिक डिसीजन ले रहे हो या कोई पॉलिटिकल डिसीजन ले रहे हो, देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन चर्च एंड स्टेट. सो इंडिया में फॉर एग्जाम्पल यू टेक एग्जाम्पल ऑफ पाकिस्तान और फॉर दैट मैटर बांग्लादेश ऑल्सो, यहाँ पर इस्लामिक यू नो स्टेट है या इस्लाम यू नो उनके कॉन्स्टिट्यूशन में इस्लाम को प्राइम सो यू नो प्लेस दी गई है. सो इट इज दे आर कॉल्ड थियोक्रेटिक, यू नो थियोक्रेटिक मींस रिलीजन ड्रिवन सिस्टम है. सो बट अनलाइक इन इंडिया, इंडिया में हमने कहा नहीं, हम विल फॉलो अ सेकुलर सिस्टम अंडर विच वी विल इंश्योर कि सारे रिलीजन का इक्वल रहे. कम्युनलिज्म कहीं ना कहीं उस क्वेश्चन, उस पूरे फिलोसफी को क्वेश्चन करता है. एंड एज एन आइडियोलॉजी कुछ लोग कहते हैं इट इज इक्वल टू रेशलिज्म, यानी डिस्क्रिमिनेशन के बेस. एंटी सेमिटिज्म इज एंटी ज्यूज या फासिज्म. फासिज्म एक विचारधारा थी, एक आइडियोलॉजी थी जो यूरोपियन नेशंस में स्टार्ट हुई थी, एंड द टू लीडर बेनिटो मुसोलिनी एंड अडॉल्फ हिटलर, यू नो दे वर सपोज टू बी द पीपल हु स्टार्टेड दिस फासिज्म. तो फासिज्म एक अल्ट्रा नेशनलिस्ट, अल्ट्रा एक्सट्रीम राइट, मतलब अगर आप आइडियोलॉजी की बात करेंगे, विचारधारा की बात करेंगे, तो देर आर टू काइंड ऑफ मेजर आइडियोलॉजीज, लेफ्ट आइडियोलॉजी एंड राइट आइडियोलॉजी. राइट बेस्ड आइडियोलॉजी जो होते हैं दे आर सपोर्टिव ऑफ रिलीजन, दे आर सपोर्टिव ऑफ कल्चर. और राइट बेस्ड आइडियोलॉजी ऐसा नहीं कि देखिए हर आइडियोलॉजी की अपनी एक रेलेवेंस है, कोई आइडियोलॉजी ऐसा नहीं कि आप कंप्लीटली कोई खराब है. राइट आइडियोलॉजी इज ऑल्सो गुड एंड लेफ्ट आइडियोलॉजी इज ऑल्सो गुड, बट ओनली थिंग कोई भी आइडियोलॉजी ऑफ एक्सट्रीम फॉर्म में वेन इट जनरेट्स वायलेंस और हेट्रेड देन देर इज अ प्रॉब्लम. सो इन सोसाइटी वी ऑलवेज यू विल फाइंड पीपल हु आर राइट बेस्ड एंड हु आर लेफ्ट बेस्ड. लेफ्ट बेस्ड आइडियोलॉजी जो मार्क्स की थ्योरी से, आइडियोलॉजी से ड्रिवन होते हैं, राइट बेस्ड आइडियोलॉजी आर मोर ट्रेडिशनल, यू नो दे विल टॉक अबाउट रिलीजन एंड दे विल. बट अगेन ऐसा नहीं है कि वो आइडियोलॉजी खराब है, ओनली थिंग बट व्हेन इट टेक्स एक्सट्रीम सिचुएशन पे जब वो आइडियोलॉजी जाती है देन देयर इज अ प्रॉब्लम. सो नाज़िज्म, देयर इज अ क्वेश्चन बाय अभिषेक सर, इज नाज़िज्म इज ऑल्सो एन आइडियोलॉजी? हाँ, नाज़िज्म इज बेस्ड ऑन फासिस्ट आइडियोलॉजी और हिटलर ने इसको स्टार्ट किया था. सो इट इज अ फासिस्ट आइडियोलॉजी, तो फासिज्म के बेसिस पे उसका बेसिस था. ओके, सो दैट इज हाउ द कम्युनलिज्म कैन बी अंडरस्टूड. बट अगेन इंडिया हैज, देखिए किसी भी कंट्री में जब मल्टीपल रिलीजन के लोग रहेंगे तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम रहेगी. इफ आई टॉक अबाउट इंडिया, सो वी हैव अराउंड 15% और मे बी 20%, 15% you know Muslims are there. Similarly, we have 2-3% of Christians are there, you know 1% of Sikhs are there. So we have multiple religion, and then maybe more than 80% are, you know, Hindus. So jab itne multiple religion ke log jab saath rehte hain, so there are bound to be some conflict, there are bound to be some differences. However, the idea is ki us differences ko kaise aap harmonize karke leke chalenge. Ek society ke andar differences ka hona apni jagah sahi hai, but differences should not become the basis for hate. Difference should not become the basis for violence. Difference should not become the basis for a decline in the moral authority of society. Differences should not become the basis ki jahan par ek natural harmony jo hai disturb ho jaye. Because society mein sabhi log ka, everybody has relevance. You know, people who you know belong to any ideology, any religious group, sabka jo hai you know ek relevance hai country mein. So historically, communalism ki history के बारे में हम लोग देखते हैं. इन पास्ट फ्यू इयर्स वी हैव फाउंड दैट कम्युनलिज्म एज एन आइडियोलॉजी इज क्रिएटिंग डैमेज टू द फैब्रिक ऑफ सोसाइटी. पीपल से दैट इट हैज अंडरमाइनिंग सेक्युलरिज्म एंड हैज बिकम मेनेस टू द यूनिटी ऑफ इंडिया एंड हैज बीन थ्रेटनिंग टू अनलीज द फोर्सेज ऑफ बार्बरिज्म. सो जो हिस्टोरियंस जो एकदम
लेफ्टिस्ट हिस्टोरियंस हैं, बिकॉज हमारे इंडिया में जो भी हिस्ट्री लिखी गई है दैट हैज बीन रिटन बाय मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन, और मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस आर बेसिकली हु बिलीव इन द लेफ्ट बेस्ड आइडियोलॉजी एंड दे आर एक्सट्रीमली क्रिटिकल ऑफ द राइट बेस्ड आइडियोलॉजी. तो ये और इसमें जो इन्होंने बातें कही हैं उसमें पूरी तरह ऐसा नहीं कि ये बातें गलत हैं. देयर आर डेफिनेटली इन पीपल इन सोसाइटी द फ्रिंज एलिमेंट्स हु बिलीव इन सच आइडिया. हाउएवर इंडियन सोसाइटी इज लार्जली सेकुलर एंड दैट इज बिकॉज ऑफ हिंदू सोसाइटी. जो हिंदुइज्म है या हिंदू सोसाइटी है दैट इज वेरी लिबरल एंड टॉलरेंट. यू नो हिंदुइज्म यू नो डज नॉट बिलीव इन वन गॉड और वन स्क्रिप्चर. वी हैव यू नो मे बी crores of gods, we have, you know, multiple rituals, and there is a freedom for people to follow what they want to follow and what they don't want to follow. So maybe Hinduism has been an all, ek aisi religion hai jo all embracing rahi hai, but in that religion also there are people who might, you know, go to the extreme level, and that is where the problem lies. Communalism ki jo ideology hai, it leads to the communal violence, sabse bada problem ye hai. The second is, it might, you know, lead to communal politics, theek hai. जो अगला हो सकता है कि इस आइडियोलॉजी के बेसिस पे आप पॉलिटिक्स करिए, यू डिवाइड पीपल बेस्ड ऑन रिलीजन एंड यू ट्राई टू गार्नर वोट्स ऑन देम. और दिस इज ट्रू अबाउट एवरीबॉडी. अगर हम ये कहते हैं कि कम्युनल पॉलिटिक्स इंडिया में कही जाती है, की जाती है, सो आई बिलीव दैट एवरी पॉलिटिकल पार्टी, बी इट कांग्रेस और बीजेपी और लेफ्ट, एवरीबॉडी इज कम्युनल टू एन एक्सटेंट, बिकॉज सभी लोग रिलीजन को कहीं ना कहीं यूज करते हैं टू फर्दर देयर एंड टू यू नो गेट पावर एट डिफरेंट लेवल्स. यू नो कोई कम करता है, कोई ज्यादा करता है, बट you know, because in politics you want to rule, you want to run, and hence you would like to get control. It is, you know, we all become the slaves of the vote, or votes mein aap sare, you know, tools, hathiyar aap use karte ho. And here communal, you know, politics mein you try to use this communalism as an ideology, you try to divide, you try to appease a certain people of certain religious group. So wo jo hai problem dekhne ko milti hai. So but the problem happens at next level when it becomes violence, because that impacts the very fabric of the society. Let's go in the history and try to understand the causes of communalism. Indian society has largely been secular, largely been all embracing, largely been inclusive. Sabko saath leke chalna, sabko, you know, because aap dekhiye the way we have born, you know, I have, you know, agar main apni baat karta hu, so I have never come across, you know, I have friends from all the communities and religion and everything is okay, but many a times the differences were created, and that was because of a vitiated political atmosphere, or maybe koi event ho jata hai, tab aisi situation aati hai. And this is a time where you need to consolidate, you need to understand the difference, and you need to take it together. As I said, society mein kuch na kuch problems rahengi, but here, you know, this should not become the basis for division society. Historically, British also, you know, understood that Indian society mein multiple religion hai, and they believed in the idea of ruling India. 1857 का जो वॉर था, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कह लीजिए, जिसको ब्रिटिश म्यूटनी कहते हैं, सो इट वाज वॉर ऑफ यू नो इंडिपेंडेंस, द फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस एज मेंशन्ड बाय मेनी पीपल, और यू कैन से जो जो सोल्जर्स का रिवोल्ट था. तो इस म्यूटनी में व्हाट ब्रिटिशर्स फाउंड दैट यू नो दे वॉन द वॉर और दे वर एबल टू सप्रेस द म्यूटनी. हाउएवर दे न्यू द बिग रीजन व्हाई they had to face such brunt of the opposition by you know the opposite forces, ki Hindu and Muslims were together. You know, you agar aap dekhoge 1857 ki jo leaders hain, so you know there is a, you know, Bahadur Shah Zafar was supposed to be the, you know, national leader, you know, and there were so many people who were, you know, supporting Hindu or Muslims, everybody was together. So they believed ki the only way is to divide and rule. And when the Britishers jab India mein aaye to bhi unhone dekha कि इंडिया की पॉलिटी वीक है. ब्रिटिश वर एबल टू कैप्चर मेनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड बिकॉज दे हैड अ स्ट्रॉन्ग नेवी. उनकी एक बहुत स्ट्रॉन्ग नेवी थी. दे यू नो दे वर एक्सप्लोरर्स. दे वांटेड टू गो अहेड एंड व्हेन दे केम टू इंडिया दे बेसिकली केम टू डू बिजनेस, बट इवेंचुअली दे फाउंड एन अपॉर्चुनिटी इन इंडिया बिकॉज दे कुड सी सो मच वेल्थ एंड रिसोर्सेज इन इंडिया. और उनको ये लगा कि सोसाइटी में जो पॉलिटी है वो लार्जली वीक है. India is a strong society, but India is a weak state, because and especially this was a period of Mughal rule, and Mughal rule ka decline bhi hua, and they found a good opportunity. Later on, when they were able to consolidate the rule, then they said that now we have to divide the society based on religion. So they used the policy of favoring one community over the other. Apne to 1857 ke turant baad unhone kya kiya, unhone Hindus ko support karna start kiya by giving government jobs, by giving more favors. So when you try to do that, automatically
the Muslims feels deprived. Muslim ko ek sense of deprivation hua. And then that continued for a few decades. In between, फिर उन्होंने they changed the track and they started doing opposite. उन्होंने फिर अब Muslims को you know appease करना start किया और Muslims को support करना start किया. And that kind of led to a situation where the divide started happening. फिर 1906 में even the national leaders जो nationalist in nature थे जैसे सर सैयद अहमद खान थे जिन्होंने you know who started Muslim Oriental College बाद में you know he was the person behind starting अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी फिर 1906 में मुस्लिम लीग बना 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ मुस्लिम लीग वाज आइडेंटिफाइंग अ पॉलिटिकल पार्टी बेस्ड ऑन रिलीजन क्योंकि मुस्लिम लीग नाम ही मुस्लिम लीग 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ तो ये इसका भी बेसिस क्या था रिलीजन था वेलकम टू दिस ओके सो पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ ये इसका रिलीजियस बेसिस था एंड दैट काइंड ऑफ स्टार्टेड क्रिएटिंग वेज बिटवीन द टू You know, communities जो कि हमेशा साथ में रहे हैं so that was how things started उसके बीच में कई सारे events थे जिसको हम लोग देखेंगे then later on the nationalist leaders जो leaders हमारे इंडिया में थे after formation of congress in 1885 they said the only way to unite india is to find a common ground and they felt ki maybe big rituals pujas you know that will shivaji you know puja or ganesh puja इस तरह का हम start करेंगे and in 18 You can say 94, 95, is 1896. इस पीरियड में लाल बाल गंगाधर तिलक he started you know गणेश पूजा गणपति विसर्जन गणेश पूजा and it was he said that let's celebrate it you know do with lot of pomp and show जब आप इस पूजा को celebrate करोगे गणपति विसर्जन करोगे pomp and show होगा people will come together there will be you know sense of togetherness and that will ensure you know that we are able to integrate and come together and that will create the basis for maybe struggle, a common consciousness, ek saman, ek soch, yeah, coming together, you know, that will happen. So that is where it started. In fact, history mein, agar aap dekhoge, toh 1893 mein, jo pehla communal violence hai, wo record hua hai. Historically, agar British aap data mein jaoge, so jo pehla communal violence hai, that is recorded in 1893. Phir kai cow production groups ke bhi concept aaye. Aaj bhi aap sunte hoge, kahin pe cow production groups ki wajah se conflict create hote hain. So that is true. There are some fringe element. Society में largely people are you know secular and I tell you कल को आप administration में जाओगे you know police में जाओगे या top level पे bureaucracy में जाओगे and when you'll go there you should use your common sense it is not about religion it is about how do you ensure कि society में चीजें normal रहें अच्छे से रहें you should not use you know your own identification as being Hindus or Muslims or belonging to certain caste or region deciding how the country's polity should run rather आपका बेसिस होना चाहिए एज अ पर्सन एज अ नेशनलिस्ट एज अ पैट्रियट एज अ कॉन्स्टिट्यूशन जो आपका एक गाइडिंग फिलॉसफी होना चाहिए तो यहाँ पे इट वाज नॉट इंटेंशनल द आइडिया बिहाइंड यू नो बाल गंगाधर तिलक और ऑल दीस पीपल दे वर हाईली नेशनलिस्ट एंड दे वर सेकुलर एज वेल बट उनका यह था कि कैसे हम लोगों को साथ लाएं बट दैट काइंड ऑफ क्रिएटेड सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी अमंग मुस्लिम्स और इससे जो है चीजें मुश्किल होना स्टार्ट हुई देन कम्युनल व्यू ऑफ हिस्ट्री Now historians या बहुत सारे लोग कहते हैं कि ancient period is a period of Hindu period and a medieval period of you know Muslim period. यहाँ पे भी Britishers का you know आपका role बहुत important है. In 1895 I think I have to check the fact. 1895 में there was a book written by William Hunter. So William Hunter ने एक book लिखी थी और इस book का नाम था इंडियन मुसलमान ओके इंडियन मुसलमान एंड ये जो मुसलमान बुक थी यहां ही मेंशन दैट इंडियन मुसलमान हैव अ रूलर माइंडसेट नाउ इमेजिन करिए हुसेवर हैड रेड इट जिसने भी किताब पढ़ी होगी सो दे डेफिनेटली हैव यू नो अगर मुस्लिम ने पढ़ी होगी तो यू नो मे प्रॉब्ली उनको अच्छा लगा होगा सेंस ऑफ अकॉम्प्लिशमेंट या सेंस ऑफ If a Hindus have read it, then they definitely उनको अच्छा नहीं लगा होगा. So that is whether it is right or wrong, I don't know because that book was written in the period of 1870. 1870 में किताब लिखी गई थी. So that is how you know things started. So there were multiple historical events which led to the seeds or division between the communities, and that is on the religious lines. So ये सारे चीजें start हुई. But again, these are the events. There are broader reason also, economic factors. After independence, India में क्या हुआ Historically तो ये हुआ Then partition happened, Muslim League, two nation theory, you all know the history.
एंड पार्टीशन हैज बीन द बिगेस्ट रीजन. पार्टीशन में रिलीजियस लाइन पर व्हेन यू आस्किंग फॉर अ न्यू रिलीजन, यू आस्किंग फॉर अ क्रिएशन ऑफ न्यू कंट्री बेस्ड ऑन रिलीजन, नेचुरली डिवाइड वहीं से आ गया. जो लोग साथ में हमेशा रहे हैं सडनली दे बिकेम यू नो एलियन टू ईच अदर, सडनली दे वर यू नो दे वर इन सिचुएशन टू टेक लाइव्स ऑफ ईच अदर. तो आप सोचिए कि कितना हेटरेड और यू नो प्रॉब्लम जनरेट हुआ इन द कम्युनिटी. देन देर वर अदर इवेंट्स ऑल्सो, पंजाब महासभा बनी, फिर हिंदू महासभा बनी, फिर RSS 1925 बनी. सो दीज ऑर्गेनाइजेशंस, आज ये ऑर्गेनाइजेशन का नेचर अलग है, बट एट दैट टाइम एज पर व्हाट हिस्टोरियंस राइट कि इन्होंने सोसाइटी में हार्मनी की जगह डिसहार्मनी का जो है बेसिस जनरेट किया. सो आफ्टर इंडिपेंडेंस जो क्रिटिक्स का कहना था कि वन इज अनइवन डेवलपमेंट, डेवलपमेंट हैज नॉट हैपेंड. इनफैक्ट इट वॉज बिलीव्ड दैट डेवलपमेंट विल बिकम द बेसिस फॉर एनी काइंड ऑफ सोसाइटल प्रॉब्लम. अगर डेवलपमेंट होगा, विकास होगा, अगर नौकरियां होंगी, पीपल के पास, लोगों के पास असेट होंगे, रिसोर्सेज होंगे, एजुकेशन होंगे, एवरीथिंग विल बी टेकन केयर. सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हैं वो अपने आप अच्छे से एड्रेस हो जाएंगी. तो फर्स्ट वाज अनइवन डेवलपमेंट. द सेकंड इज फेलियर ऑफ लैंड रिफॉर्म. लैंड रिफॉर्म से क्या हुआ, मेजोरिटी इधर हिंदूज और मुस्लिम्स दे वर डिवाइड ऑफ लैंड असेट रिसोर्सेज. अभी हमारे पास क्या है, वी कैन हैव टू काइंड ऑफ एसेट. एक असेट होगा आपका टेंजिबल एसेट, ओके, देन अदर कुड बी योर इनटेंजिबल एसेट. टेंजिबल एसेट आपके पास घर है, प्रॉपर्टी है, लैंड है, सो दीज आर टेंजिबल एसेट. इफ यू हैव अ होम, इफ यू हैव अ हाउस, इफ यू हैव अ लैंड, आप पढ़ लिखे नहीं भी हो सो यू हैव अ प्लेस टू स्टे. इफ यू हैव अ लैंड यू कैन डू सर्टेन एग्रीकल्चर, आप अपनी लाइवलीहुड चला सकते हो इवन दो यू माइट नॉट बी एजुकेटेड. देन सिमिलरली इनटेंजिबल एसेट, यू नो मे बी एजुकेशन, आप एजुकेटेड हो, यू आर स्किल्ड. Okay, so you are skilled. You don't need anything. कल को आपका tangible asset नहीं है तो आप asset बना लोगे. You know, विद्वान सर्वत्र पूजते. So your moment you are educated, you'll be able to do something in life. Now here you in society, that is how you have to ensure. Masses were poor, they were illiterate. जब इंडिया का इंडिपेंडेंस हुआ तो हमारी जो साक्षरता दर थी, the literacy rate was hardly 16%, and women were just you know 6-8%. So that was the level of you know challenge society was facing. So aap ye dekhiye ki majority logo paas income bhi nahi hai, asset tangible intangible dono form mein nahi hai, and hence the only way was to ensure ki acche se land reform ho, and if land reform was successful people will have income sources and they will not be dependent. So the failure of land reform was another reason which humne kal discuss kiya tha. Then the lack of adequate industrial expansion. Now industrial development nahi hua, people did not have job. Muslims took jobs of artisans, lower jobs, या फिर कुछ handicraft या छोटा मोटा काम किया, and mostly they worked under you know traders or which who were mostly Hindus. So a kind of economic stratification भी develop हो गया, because Hindus, Hindi community में जो traders थे वो they were relatively educated also and they had control over resources also. So that kind of you know problem started. Even today we can see the majority of Muslims are engaged in petty shop, you know doing some trade. Most of the मैकेनिकल वर्क या इस तरह काम देखो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग करते हैं, नॉट बिकॉज दे वॉन्ट डू इट, बिकॉज यू नो बिगिनिंग में एजुकेशन नहीं मिली है. एंड आई वुड लार्जली आई विल नॉट ओनली यू नो से कि स्टेट का फेलियर है, बट आई ऑल्सो यू नो से दैट इवन उनकी कम्युनिटी का भी फेलियर है. यू नो दे शुड बी गिवन मॉडर्न एजुकेशन. एक कोई भी लोअर इनकम ग्रुप का बच्चा अगर होता है तो अगर उसको अच्छा एजुकेशन मिल रहा है तो दैट पर्सन विल गो, द फैमिली, द मदर, द पेरेंट विल इंश्योर कि वो एजुकेशन मिले. बट हियर you know I think the religious group people they should focus on modern education, you know, and then things will change. It's not that state has not you know tried from there, and state ne bahut kuch try bhi kiya hai, but we are still you know failed to the extent jahan tak honi chahiye, and that is a big reason that the problem has generated. Ek baat yaad rakhiyega, whatever is the situation, a country can live in a harmony only when Hindu Muslim they live together in harmony. Aap you cannot have a feeling where you know there are problems hain aur problems rahengi, but aapko sabko harmonize karke chalna padega. You have to find, you have to address and these problems, because ye problem choti problem nahi, ye problem bahut badi hogi, and it will impact development, it will impact future, it will impact everybody's future. It is beyond logic to use these things. So it is important that development should happen. That development was lopsided, it was uneven, it only catered to certain urban areas. Wahan bhi jo kuch log educated the, they got the benefits of that. So that is true right since independence. So I think that is economic reason. Then there were social factors, traditional institutions like caste.
ज्वाइंट फैमिली विलेज. नाउ आपको कास्ट में प्रॉब्लम नजर आती है एंड डेफिनेटली देयर इज अ प्रॉब्लम, बट रिमेंबर कास्ट सिस्टम हैड इट्स ओन रेलेवेंस ऑन सोसाइटी में. कास्ट सिस्टम वॉज बैड, इट वॉज यू नो इट डिवाइडेड पीपल ऑन बेस्ड ऑन सोशल स्टेटस, इट स्ट्रेटिफाइड सोसाइटी, बट एट द सेम टाइम कास्ट सिस्टम ऑल्सो इंश्योर्ड अ डिविजन ऑफ लेबर. ऑन द अदर एंड इट क्रिएटेड यू नो सोसाइटी के अंदर एक डिविजन क्रिएट किया एंड दैट एंड बट रिमेंबर वो डिविजन हमने क्रिएट किया. वी यू नो द कास्ट वॉज मेटामॉर्फोज्ड एज अ क्लोज ग्रुप दैट टू इन द मिडिवल पीरियड. कास्ट हैज हिस्ट्री ऑफ 2500 ईयर्स. अभी हम लोग आएंगे इस पे. ज्वाइंट फैमिली इंडियन सोसाइटी में हार्डली यू नो विलेज ज्वाइंट फैमिली यू नो चार्ल्स मैकैफे ने जब ही केम टू इंडिया एंड ही यू नो व्हेन ही स्टार्टेड यू नो अंडरस्टैंडिंग इंडिया ही अंडरस्टूड दैट विलेज. ही सेड दैट इंडिया इज सो स्ट्रांग एंड ही सेड दैट ये जो इंडियन विलेजेस हैं दे आर लाइक लिटिल रिपब्लिक. ये जो इंडियन विलेजेस हैं दे आर लाइक लिटिल रिपब्लिक. रिपब्लिक मतलब एक छोटी छोटी कंट्री की तरह. दे आर सेल्फ सफिशियंट, दे डोंट नीड एनीबडी. उस विलेज के अंदर एक कास्ट सिस्टम है, उस कास्ट सिस्टम में एक्सप्लॉयटेशन है, वो एक गलत चीज है. बट एट द सेम टाइम इट वर्क्ड ऑल्सो. उसी कास्ट सिस्टम में सोसाइटी बहुत सिंपल भी थी. सोसाइटी वॉज सिंपल, डिविजन ऑफ लेबर था उसमें, एवरीबडी वर्क फॉर देयर एंड इट वर्क. ओके, बट इट एवरी विलेज वॉज इंडिपेंडेंट एंड दे डिड नॉट नीड एनी हेल्प फ्रॉम अदर विलेज. आज की सोसाइटी क्या है, टूडे वी आर ग्लोबली इंटरलिंक्ड. आपको कोई सामान चाहिए तो वो यू नो चाइना से आ रहा है. यू वॉन्ट टू डू समथिंग इट इज कमिंग फ्रॉम एक्स कंट्री. यू वॉन्ट वाई आपको आपको स्किल्ड लेबर चाहिए तो इंडिया से आ रहा है. आपको अनस्किल्ड लेबर चाहिए वो भी इंडिया से आ रहा है. आपको थोड़े और स्किल्ड लेबर चाहिए तो यू गो टू जर्मनी, यू गो टू यू नो प्रॉब्ली यू नो साउथ कोरिया और जापान. सो द पॉइंट आई वॉन्ट टू मेक हियर इज दैट टूडे कोई कंट्री इंडिपेंडेंट आइसोलेशन में रह नहीं सकती है. बट दैट वॉज नॉट ट्रू अराउंड दैट टाइम. इंडियन सोसाइटी, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट डेवलप्ड सोसाइटी, नेचुरली इट वॉज नॉट अ डेवलप्ड सोसाइटी, बट दैट इज हाउ इट इज. सो दीज ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन स्टार्टेड ब्रेकिंग डाउन. और जब ये इंस्टीट्यूशन ब्रेक डाउन हुए, न्यू इंस्टीट्यूशन स्टार्टेड कमिंग और इन्होंने इसकी जगह ली. फॉर एग्जाम्पल क्लास सिस्टम आया. आप रूरल से अर्बन एरिया पे गए, सो कास्ट की जगह क्लास आ गया. कास्ट इज बेस्ड ऑन सोशल स्टेटस, क्लास इज बेस्ड ऑन इकोनॉमिक स्टेटस. आप लोअर क्लास के हो, कम इनकम है. आप लोअर मिडिल क्लास के हो, थोड़ी ज्यादा इनकम है. आप मिडिल क्लास के हो, थोड़ी और इनकम है. आपकी इनकम थोड़ी और बढ़ जाती है तो आप मिडिल क्लास के हो. देन यू आइडेंटिफाई विद सर्टेन बिजनेस, सर्टेन ट्रेड. आप सारे फैक्ट्री में काम कर रहे हो तो ट्रेड यूनियन बन गया. आप या फार्मर्स हो तो आपने एक एसोसिएशन बना लिया, किसान सभा हो गया. द यूथ ऑर्गेनाइजेशन, सोशल क्लब्स, पोलिटिकल पार्टीज. नाउ दीज आर न्यू इंस्टीट्यूशन दैट हैव कम इन प्रॉब्ली लास्ट 100 ईयर्स. ये इंस्टीट्यूशंस ने रिप्लेस किया ओल्ड ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस को. दीज इंस्टीट्यूशंस वर इंपॉर्टेंट एंड नेसेसरी ऑल्सो. हाउएवर इट दे डिड नॉट, कोई इंस्टीट्यूशन का एक रेलेवेंस है, कोई नया इंस्टीट्यूशन उसकी जगह लेता है तो इट शुड केटर ऑल द फंक्शंस व्हिच वर अर्लियर केटर्ड बाय द ओल्ड इंस्टीट्यूशन. नए इंस्टीट्यूशन में अगर वो पुराने फंक्शंस को केटर नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम होगी. फॉर एग्जाम्पल मॉरल एजुकेशन. आई पर्सनली बिलीव दैट एज अ स्टूडेंट ऑफ सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी वॉज वन ऑफ माई सब्जेक्ट्स. एज स्टूडेंट ऑफ सोशियोलॉजी मेरा एक पर्सनल जो ऑब्जर्वेशन है, ज्वाइंट फैमिली में जो एजुकेशन था वो मॉरल एजुकेशन फैमिली में ही मिलता था. द एल्डर्स यूज टू गिव देम, बट टूडे वी डोंट. एवरी फैमिली इज लाइक ए न्यूक्लियर फैमिली एंड हमें मॉरल एजुकेशन कहाँ मिलती है, स्कूल में. एंड प्रैक्टिकली मॉरल एजुकेशन स्कूल में होती नहीं है. द आइडिया इज टू मेक यू एजुकेटेड, मेक यू इंजीनियर, मेक यू डॉक्टर, मेक यू सम यू नो साइंटिस्ट, मेक यू सर्टेन यू नो क्रैक द कॉम्पिटिशन. बट वी डू नॉट फोकस ऑन मॉरल एजुकेशन, मेकिंग अ गुड ह्यूमन बींग. वो फोकस चला गया है एंड दैट इज वेयर. सो स्कूल सिस्टम और मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम हैव रिप्लेस्ड द ट्रेडिशनल यू नो ज्वाइंट फैमिली लर्निंग. और वो जो नया इंस्टीट्यूशन आया है वो इंस्टीट्यूशन को का जो है पूर्ति नहीं कर पा रहा है. वो यू नो दे आर नॉट एबल टू फुलफिल द होल फंक्शंस एंड दैट इज व्हाई दीज आर प्रॉब्लम्स. नाउ आई एम नॉट सेइंग दैट दे नीड टू इवॉल्व विद टाइम, दे नीड टू केटर टू ऑल द फंक्शंस व्हिच अर्लियर इंस्टीट्यूशंस वर डूइंग. बट जो नए इंस्टीट्यूशंस आए दे वर नॉट एबल टू टेक द प्लेस. इनफैक्ट तब क्या हुआ, द पीपल हु बिलीव्ड इन द फ्रिंजेस यू नो दे स्टार्टेड आइडेंटिफाइंग रिलीजियस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस, तो कम्युनल ऑर्गेनाइजेशंस बने एंड पीपल गॉट सोलेस हियर. You know, you are unhappy, you are unsatisfied, there are tension. So suddenly religion-based identification happens and after that identification, that becomes the base of unity and solidarity. Yahan tak cheezein theek hain, that there is nothing wrong here. However, when it creates a situation where you start having an element of hatred against other religion, then there is a problem. Problem wahan se start hoti hai. And that is where, so communal organization hona galat nahi hai, but communal organization ka jo end, agar hum ye dekhte hain, that it creates, you know, diversity, it creates diverse view in society,
which becomes antagonistic and it creates maybe you know disharmony and eventually violence, to wo galat hai. So that is where it happened, and eventually minor incidents jo hai religious basis pe hona start ho gaya. Then of course the political factors. Now modern democracy aayi, it was no more a system. The modern democracies aayi, so people will rule, people will find ways to rule. Aur yahan par fir humne you know communal organizations ka role hona start hua to identify people on the religious lines, vote bank politics. Many a times government was supposed to act on time, but inhone bhi act nahi kiya. Political interest surpassed national interest. Hamara national interest kya hai? Hamari ek country ka interest kya hai? Development. Ek country ka interest kya hai? Harmony. Ek country ka interest kya hai? You know, to be able to identify the problems, to be able to help the weaker. Yehi country ka interest hona chahiye. To जब पॉलिटिकल इंटरेस्ट आप शॉर्ट टर्म पॉलिटिकल यू नो गेन के लिए आप अगर इनको वायलेट करते हो, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आया है दैट रिलीजियस लाइंस पे आप वोट नहीं मांग सकते हो, बट ये होता है. ओके, देन पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म बेस्ड ऑन कम्युनल बिलीफ सिस्टम प्रैक्टिसेस बाय सेकुलर पार्टीज. ये सेकुलर पार्टीज भी कर रही है. इफ समबडी सेज दैट एक्स पार्टी इज कम्युनल, आई बिलीव दैट एवरी पार्टी इज कम्युनल टू वेरिंग डिग्री. सो सडनली यू नो व्हेन द इलेक्शन कम you know you're going to you know mosque, you're going temple hopping kar rahe ho aap, you know tika laga de rahe ho, suddenly you become you know janeudhari, you know suddenly you become you know because you want to get vote bank, you know there are other people, unhone kaha ye to hamara area hai, you know we have been doing this all time together. So there is a problem. 19 agar hum main babri masjid ki baat karta hu, abhi hum aayenge us pe. To babri masjid ka ye jo ram janmabhoomi ka ye jo pura jo mudda hai, it started during nehru time. Wahan par ek wahan ke jo dm the faizabad ke ayodhya ke, unhone मंदिर में आइडल रखवा दिया और वहां से वो बेसिस स्टार्ट हुआ. राम जन्मभूमि का जो बेसिस स्टार्ट हुआ, आई डू नॉट ब्लेम बीजेपी, आई ब्लेम कांग्रेस. सो द प्रॉब्लम हियर इज दैट यू माइट क्लेम यू आर अ सेकुलर पार्टी. एक तो कम्युनल पार्टी अपने आप को दूसरे लोग कहते हैं, वो कहते हैं हाँ बेटी हम कम्युनल है बिकॉज वी आइडेंटिफाई बेस्ड ऑन रिलीजन, बट इवन सेकुलर पार्टीज आर डूइंग दैट. सो दैट इज वेयर द प्रॉब्लम इज, एंड दैट हैज लेड टू इंट्रूजन ऑफ रिलीजन इन टू पॉलिटिक्स. Sometimes associated with, entered into alliance with communal parties. अच्छा, आपको अगर याद हो हमने डिस्कस किया था कैसे हिस्टोरिकली डिफरेंट टाइम पर. सो वेन जब इंदिरा गांधी को हराना था तो सारे लेफ्ट राइट सब साथ में आ गए थे. दे आर सो पॉलिटिक्स के कारण सारी आइडियोलॉजीज खत्म हो गई. यू हैव टू इंश्योर दैट यू हैव टू मेक यू नो वी हैव टू विन इलेक्शंस अगेंस्ट इंदिरा गांधी बिकॉज इंदिरा गांधी इज सो पावरफुल. So, अगर आपकी आइडियोलॉजी सेकेंडरी हो जाती है, आपको उनको हराना बिकम्स प्राइमरी एंड दैट इज दैट बिकम्स द बेसिस. सो यू कैन इमेजिन दैट पॉलिटिक्स या यू नो वोट बैंक पॉलिटिक्स या फिर यू बिकम स्लेव ऑफ वोट्स एंड दैट मेक्स यू एनीथिंग और एवरीथिंग. सो दीज आर पॉलिटिकल फैक्टर्स, इकोनॉमिक फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स दैट हैव बिकम टू वेरिंग डिग्रीज इन सोसाइटी. तो हार्मनी या डिसहार्मनी क्रिएट करना, कोई ये नहीं कह सकता है कि यू नो दिस पार्टी यू नो इज सेकुलर. I personally feel that every party to a certain degree will have the elements of secularism as well as communalism. Opportunity moment par aap apne you know aap cards play karte ho. So a worrisome aspect of growth of communalism and communal violence, it is widespread character across hai, over encompassing hai, har jagah hai. The communal riots started again, as I mentioned, communal riots ki history pehle bhi rahi hai. It has always been there. Aur kahin maine kaha koi problem ya kahin religion ke basis pe koi difference create hota hai, to riots might happen. हम इस बात से इनकार नहीं करते हैं. बट माई क्वेश्चन हियर इज दैट व्हेन द रायट्स हैपन, व्हाट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट, हाउ द स्टेट रिस्पॉन्ड्स, हाउ द कम्युनिटी रिस्पॉन्ड्स, हाउ द लीडर्स ऑफ द कम्युनिटीज रिस्पॉन्ड, वो जो है वो दैट बिकम्स द बेसिस. सो कम्युनल वायलेंस मेनी टाइम्स आर प्री प्लान्ड, दे आर वेल ऑर्गेनाइज्ड, एंड द आइडिया बिहाइंड दिस इज टू इंश्योर कि आपको कुछ रायट्स होंगे, देन द पोलराइजेशन विल हैपन इन सोसाइटी वोट बैंक के कारण, एंड you know that is how it happens. It is done, and I believe that it is done by almost every party. Rioters have been provided with ample funds, firearms, destructive materials. So these are documented things. Main ye nahi keh raha hu ki you know there is only one political party or second two political party doing that. Almost every political party have done it with varying degrees, you know, to ensure ki unki jo hai jeet ho. Then characteristics of communalism. Communalism has a concrete social base and root, because a common communalism ka matlab एक कम्युनैलिटी भी है, बेस्ड ऑन रिलीजन आप आइडेंटिफाई करते हो. एंड कम्युनलिज्म का मतलब कम्युनिटी, इट कम्स फ्रॉम अ कम्यून सिस्टम जहां सारे कम्युनिटी के लोग होते हैं. बट इट रिफ्लेक्ट्स ओवरऑल सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल कंडीशंस, उससे डिसकंटेंट क्रिएट होता है, इट क्रिएट्स यू नो सोशल सिज्म, सोसाइटी में डिविजन क्रिएट होता है, एंड दैट इवेंचुअली बिकम्स सो बुक
बिग दैट यू नो एक फ्रैंकेंस्टाइन मॉन्स्टर की तरह हो जाता है, फिर आप फिर देन थिंग्स आर वे टू आउट ऑफ कंट्रोल. और उसकी जो डैमेज होता है उसका रिपेरेशन, उसका रेजोल्यूशन मे बी टेक्स मे बी ईयर्स टू हील. Somebody who has been victim of communal violence, आप यू नो उसकी जो पूरी सोच है बदल जाती है. सो इट इज समथिंग दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड एंड आई बिलीव दैट द ओनली वे इज इन हार्मनी और तभी चीजें जो है चेंज होगी. सो हेट कैनॉट हैव शुड नॉट हैव द बेसिस इन सोसाइटी एनीवेयर इन द वर्ल्ड. नाउ ग्रोथ ऑफ कम्युनलिज्म इन इंडिया 1857 as we discussed, Hindus Muslims fought together and that Britishers understood that if you want to rule the country we have to divide the country. And they knew that survival unka hai, that depends on how you are able to make people, you know, divide themselves. And if you can easily rule the divided country, to unka jo divide and rule policy hai, uska jo basis bana, wo wahi se start hua, right from 1857. Religion was supposed to be one of the best factors to divide the people. It used as an influential mechanism to attain economic, political and social activities. And British used religion as the weapon to divide the strength which India had as a whole. So Britishers used divide and policy, divide and rule policy, religion ko unhone basis banaya, and they use all the tricks in their books to ensure ki society mein division create ho. And one event after another, you know, was created or were planned so that society mein division rahega, so that we can easily rule. When British opened up the administration of the country, most positions were taken by Hindus. Kyun? Because Hindus were more educated, and that is where Muslims feel left out, they feel deprived. और ये सेंस ऑफ डिप्राइवेशन और बढ़ा. सर सैयद अहमद खान ने फिर मैंने मुस्लिम एजुकेशन की बात करी, बट ही इनिशियली वाज नेशनलिस्ट बट ही स्टार्टेड मूविंग टुवर्ड्स कम्युनलिज्म. और फिर उन्होंने कहा कि मुस्लिम शुड आल्सो टेक यू नो एजुकेशन, एंड दैट इज हाउ ही वाज एबल टू क्रिएट मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, फिर बाद में वो AMU बना. सो फिर जो पढ़े लिखे नॉलेजेबल लोग थे उन्होंने भी गलतियां करी, बिकॉज दे फेल्ट की चीजें उनके हिसाब से नहीं हो रही है. एंड सडनली सर सैयद अहमद खान ये लोग वट एवर वॉज हैपनिंग इस वक्त हिंदू जो कम्युनलिज्म था उतना नहीं था. इट वॉज मेनली कि सोसाइटी के अंदर हिंदू और मुस्लिम के बीच एक डिवाइड क्रिएट हो रहा था, एंड दैट वॉज मोर फ्रॉम द मुस्लिम साइड, उनको ज्यादा फील हो रहा था. एंड हियर द इवन द स्ट्रॉन्ग लीडर्स दे स्टार्ट फीलिंग इट. बट पैरली इसमें और भी चीजें थी. फॉर एग्जाम्पल देयर वर सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट. नाउ दो तरह के रिफॉर्म मूवमेंट से एक रिफॉर्म मूवमेंट वर अगेंस्ट द रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सी. अगर कोई रिफॉर्म मूवमेंट इज अगेंस्ट सती, अगेंस्ट यू नो विडो रीमैरिज, या फिर अगेंस्ट यू नो चाइल्ड मैरिज, या यू नो, तो ये सारी चीजें रिफॉर्म जरूरी है बिकॉज दैट दे डिवाइड, दे आर बियॉन्ड लॉजिक एंड दे डोंट हैव अ प्लेस इन मॉडर्न सोसाइटी. बट एक रिवाइवलिस्ट मूवमेंट भी स्टार्ट हुआ इन द नेम ऑफ रिलीजन. फॉर एग्जाम्पल आर्य समाज, सनातन धर्म मूवमेंट, अलीगढ़ मूवमेंट, वहाबी मूवमेंट. वहाबी मूवमेंट वॉज एक्सट्रीम यू नो एक तरह से डिविजन बेस्ड था. आर्य समाज या सनातन धर्म फिर भी थोड़ा सा लिबरल थे, दे वर मोर अकोमोडेटिव, बट वहाबी वाज एक्सट्रीम इन नेचर. एंड दैट विद अलोंग विद अदर फ्रिंज मूवमेंट दे क्रिएटेड, दे कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स कम्युनलिज्म. तो चीजें जो है यहां से स्टार्ट हुई. एंड इन 1905 में ब्रिटिशर्स ने क्या किया, दे क्रिएटेड पार्टीशन ऑफ बंगाल. अब बंगाल पूरा ये था, आप देख रहे हो इन्होंने क्या किया, बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड किया, ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम एंड बंगाल. नाउ दिस बंगाल इफ यू सी हियर, Muslim had a population of 16 or 17%. ठीक है, ये partition of Bengal was in the period 1905 to 1911. ठीक है, इस period में था. Then जो east, यहाँ पे आप मान लीजिए 84% या 83% are Hindus इस period, इस area के अंदर. On the contrary, eastern Bengal and Assam में Muslims were almost 58%, which means 41 or 42% were Hindus. So, जब आप and the idea behind is to create a Muslim majority state and Hindu majority state, and that will create difference. यहाँ पे जब ये partition of Bengal हुआ, so Muslims of East Bengal, you know, Bangladesh जो है अभी या ढाका कह लीजिए, they felt very good because they felt कि हमारे favor में है. और ऐसा होगा तो कल हमारा majority होगा, तो we will have our say in the polity. हमारा एक role रहेगा, हम उसको लेके आगे चलेंगे. On the contrary, it created insecurity among the Hindu people living there because they felt कि अब तो हम minority में हो गए हैं. Then स्वदेशी मूवमेंट वो स्टार्टेड. स्वदेशी मूवमेंट का पर्पज, स्वदेशी मूवमेंट तो यही था कि हम ब्रिटिश को बॉयकॉट करेंगे. However, Muslims, अरे सॉरी ब्रिटिशर्स प्लेड देयर कार्ड वेरी वेल एंड दे इन ऑर्डर टू ब्रेक द स्वदेशी मूवमेंट इन्होंने पार्टीशन ऑफ बंगाल किया. सो दे वर एबल टू हिट यू नो टू यू नो विद जस्ट वन यू नो मे बी एरो. सो दे वर एबल टू इंश्योर कि सोसाइटी में डिवाइड भी हो जाए और एक स्वदेशी मूवमेंट विच इज अगेंस्ट इंपीरियल रूल है वो भी जो है डैमेज हो जाए. सो दैट इज हाउ दे सेड. And that created, you know, difference between in Hindu and Muslim community.
तो उसके सीड्स वहीं से स्टार्ट हो गए. फर्दर दे यू नो दे यू नो ब्रिटिशर्स प्रमोटेड कम्युनलिज्म बाय सेइंग मुस्लिम्स की आप अपना न्यू पॉलिटिकल पार्टी बनाओ. एंड रिलीजियस बेस्ड पार्टी फॉर द फर्स्ट टाइम मुस्लिम लीग वॉज क्रिएटेड इन 1906. इट वॉज ओनली कन्फाइंड टू एजुकेटेड क्लास ऑफ मुस्लिम. जो पढ़े लिखे हैं वो लोग कर रहे हैं बिकॉज दीज आर द पीपल हु फेल्ट कि उनको बेनिफिट्स नहीं मिल रहा है जॉब का एजुकेशन का. बट हियर ब्रिटिश डेलिबरेटली इस पॉलिसी को यूज कर रहे थे सो दैट दे कैन क्रिएट डिवाइड. ओके सो लेटर ऑन मोहम्मद अली जिन्ना वॉज वन ऑफ द मेजर फोर्सेज बिहाइंड द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान. इनफैक्ट वॉज अ कांग्रेसी. ही वॉज इन इंडियन नेशनल कांग्रेस इन 1920. आप सारे जहां से अच्छा हिंदू सिता हमारा यू नो ये आप पढ़ते हो. इकबाल ने लिखा है यू नो इकबाल ही इज कंसिडर्ड टू बी स्पिरिचुअल फादर ऑफ पाकिस्तान. ही वॉज कंसिडर्ड टू बी स्पिरिचुअल. इन्होंने लिखा ये जब ये सारे जहां से अच्छा लिखा दैट वॉज इन लेट यू नो 1980s और 90s में लिखा था. बट लेटर ऑन हिज व्यूज चेंज एंड ही सेड दैट मुस्लिम इंटरेस्ट कैन बी इंश्योर्ड ओनली इन अ न्यू कंट्री वेयर मुस्लिम्स कैन लिव टुगेदर. And that is where the idea of Pakistan was, you know, kind of started. Aur log bhi the, but he is considered to be spiritual father of Pakistan. Later on, Iqbal himself said, Iqbal ne kaha, the only person who can make this reality is Muhammad Ali Jinnah. And he urged Muhammad Ali Jinnah, ki bhai aap isko, is movement ko start kariye. Iqbal died in late, in 1930s, I believe. But the seeds of division, two nation theory, unhi se start ho gaya. अब वो सही था या गलत था फ्रॉम आज अगर हम देखते हैं सो व्हाट हैव वी क्रिएटेड. वी हैव क्रिएटेड वन कंट्री पाकिस्तान बेस्ड रिलीजन. वी हैव क्रिएटेड वन मोर कंट्री बांग्लादेश बेस्ड रिलीजन. बीच में कंट्री जो सेकुलर है जहां रिलेटिवली देयर इज मोर स्टेबिलिटी एंड पीस. वी हैव आवर ओन डिग्री ऑफ प्रॉब्लम्स एंड शेयर्स ऑफ प्रॉब्लम्स बट एटलीस्ट वी आर नॉट पाकिस्तान. बांग्लादेश रिलेटिवली मोर प्रॉस्परस है बट वहां भी जो रिलीजियस या कम्युनलिज्म है वो है. So, but इसका जो division जो start हुआ that process started around that time. In fact, अगर कहीं बात आती है तो there's a term called majority communalism. जो majority religion है वो कर रही है. अगर हम इंडिया में बात करते हैं हिंदू मुस्लिम तो कह रही कि भी हिंदूज कर रहे हैं तो majority communalism हो गया. अगर मुस्लिम्स कर रहे हैं या सिख्स कर रहे हैं तो minority communalism होगा. तो जहां पे भी आप देखोगे कि एक majority community है दो community के बीच violence हो रहा है तो majority community might have upper hand. But in the same country, we have places where minority might have preponderance in terms of numbers. So, वहाँ आपको एक और कहानी देखने को मिलती है. So, the problem is at the both end. And the problem का जो basis था वो पहले से start हो गया था. Khilafat movement. Now, Khilafat movement was in 1919 to 1924. ये एक Islamic movement था during British rule. अब हमारे यहाँ जो Sultan of Turkey थे, he was Khalif. Khalifate बोलते थे, Khalif. खलीफ खलीफा या खलीफेट मींस सक्सेसर ऑफ प्रॉफिट. सो सुल्तान ऑफ टर्की वाज खलीफा थे और उनको ब्रिटिशर्स गॉट कंट्रोल ऑफ द एंटायर एरिया दैट इज टर्की और उन्होंने कहा कि इनको हटाना पड़ेगा यहाँ से. एंड ही यू नो ही वाज रिमूव फ्रॉम दैट पोजीशन एज अ रिलीजियस लीडर. और जब हटाने लगे तो मुस्लिम्स अक्रॉस द वर्ल्ड यू नो स्टार्ट ऑब्जेक्टिंग टू दैट. एंड दैट इज वेयर यू कैन से You know, the Khilafat movement in India, Khilafat movement जिसको बोलते हैं वो इंडिया में स्टार्ट हुआ. अब ये जो Khilafat movement स्टार्ट हुआ इसमें it was a movement based on religion. आप कोई दूसरी कंट्री में जिसको आप खलीफेट मानते हैं जिसको अपना स्पिरिचुअल या फिर अपने रिलीजियस अपने रिलीजन का हेड मानते हैं वहां पर उनको हटाया जा रहा है एंड यू हैव अ प्रॉब्लम. दैट मेक्स सेंस. सो इंडिया में मूवमेंट स्टार्ट हुआ एंड यू नो कांग्रेस मेड अ ह्यूज मिस्टेक हियर. बिकॉज अगर आप नॉन कॉपरेशन मूवमेंट विच स्टार्टेड एनसीएम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और प्लस खिलाफत मूवमेंट. नाउ गांधी महात्मा गांधी थॉट दैट यू नो ही सपोर्ट खिलाफत मूवमेंट एंड होल कांग्रेस पार्टी उनके साथ थी. एंड ही सेड ही फेल्ट दैट प्रॉबली अगर मुस्लिम सपोर्ट करेंगे तो मुस्लिम माइट कम विद अस इवेंचुअली और फिर हम एक हिंदू मुस्लिम हार्मनी बनाएंगे. नो मे बी एज अ पोलिटिकल डिसीजन अराउंड दैट टाइम इट मेड सेंस टू लॉट ऑफ पीपल मे बी हिमसेल्फ एज वेल. बट आप देखिए एक रिलीजियस बेस्ड मूवमेंट को एक सेकुलर पार्टी जो है सपोर्ट कर रही है तो कहीं ना कहीं हिस्टोरिकली वो सही है गलत है. एज अ स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री आई फील दैट क्रिएटेड प्रॉब्लम बिकॉज आप जिनको अपोज कर रहे हो आप जिन पार्टीज को ऑन रिलीजियस लाइन अपोज कर रहे हो आप यू आर गिविंग फॉर्डर टू देम कि भाई हम भी तो वही काम कर रहे हैं हम भी एक मूवमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं विच इज बेस्ड ऑन रिलीजन. दो आई पर्सनली वी बिलीव इन अ सेकुलर एस्पेक्ट ऑफ रिलीजन. सो एज अ स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री वी हैव टू क्रिटिसाइज एवरीथिंग. हमको हर चीज को क्रिटिसाइज करना चाहिए जो सही है जो गलत है.
अगर वो यहाँ पे गलत है तो हम यहाँ भी क्रिटिसाइज करेंगे, दूसरे एंड पे गलत है तो उसको भी हम क्रिटिसाइज करेंगे, नॉट बिकॉज आई बिलोंग टू अ सर्टेन एक्स वाई जेड रिलीजन. सो दैट वॉज हाउ इट स्टार्टेड. द फर्स्ट दिस वॉज द फर्स्ट रिलीजियस पोलिटिकल मूवमेंट इन इंडिया इन्वॉल्विंग कॉमन मुस्लिम्स. हाउएवर दिस मूवमेंट वॉज फर्स्ट टारगेटेड टू बी एजुकेटेड एंड इलीट मुस्लिम्स ओनली. सो खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ. खिलाफत मूवमेंट हैड गोल ऑफ सिक्योर द ओटोमन खलीफेट, टर्कीज टेरिटरी शुड बी प्रोटेक्टेड एंड नॉट लेटिंग मुस्लिम्स होली प्लेसेस टू गो अंडर द हैंड्स ऑफ नॉन मुस्लिम्स. सो इस तरीके से चीजें स्टार्ट हुई. हाउएवर बाद में टर्की में द गवर्नमेंट चेंज एंड कमाल मुस्तफा पाशा he became the leader and he proposed secular country, jahan pe a country where 99% was muslim. So turkey mein jo hai later on things change. Yes, Mustafa Kamal Pasha demolished khalifa, you can say british ka pura help tha, it was britishers actually who did that, okay, but he was later chosen as a leader of the country, Kamal Mustafa Pasha, and he was secular and he wanted to make Turkey on secular lines. But aaj dekho Turkey ulta ja raha hai almost 100 years later. You know, they are going back to the problem of communalism has started. To ye ek basis tha. Since 1870 elite Hindus, yahan pe bhi kya hua, elite Hindus, zamindars, money lenders, they start an organization against anti-Muslim and they start opposing Indian National Congress. But yaad rakhiye, the opposition to Indian National Congress was because Congress was against the problems. The elite zamindars, what they did, they were actually supporting Congress was against the zamindari rule. They were against high rent. They were pro peasant. Peasant means farmers. So that is where their problem was. So reason kuch aur tha, but that is how they were able to capitalize. The sole purpose was to remove Muslims from the country. That is what they said. And eventually baad mein Punjab Mahasabha, Hindu Mahasabha, Rashtriya Swayamsevak Sangh, they all talked about Hindu interest. You know, they started as a body to protect Hindu interest because they felt ki Congress as a political party is not doing that. So ye cheezein start hui. Then maybe jaise aaj hum kehte hain Bharat Mata, now there is nothing wrong in Bharat Mata and I personally believe for anybody, okay, but that kind of created, you know, when you do or say something with ultra, zealot, tendency, that creates problem, that creates suspicion. So ye sari cheezein jo hain kind of were created and that led to some suspicions among the communities. But as I mentioned, Hindu communalism was relatively very weak. It found its way forward quite later, I believe, almost later, after independence. In fact, pichle 2-3 decade mein aapko jyada देखने को मिल रहा है since 80s से, but earlier they were not so strong. But Muslim communalism flourished because the very creation of country was based on a religious line. So you say कोई problem होता है तो Islam is in danger. Hindu communalism remained weak in India as a marginal force. Okay, then Hindi communalism began in late 1870s. Then problem क्या-क्या होने का, Babri Masjid, birthplace of Ram, यहाँ से चीजें start हुई. And but here remember, हुआ क्या? आपको पता है साबानो केस हमने डिस्कस किया था. तो साबानो केस क्या था? साबानो केस वाज अ सिंपल केस वेयर अ मुस्लिम वुमेन वाज डिनाइड हर एलिमनी. एक 65 ईयर की ओल्ड मुस्लिम वुमेन हु डिड नॉट हैड एनी इनकम, शी आस्क्ड फॉर अ एलिमनी और एलिमनी मिलना चाहिए एंड सुप्रीम कोर्ट, लोअर कोर्ट से होते तो सुप्रीम कोर्ट पे गया एंड शी वॉज सपोज टू गेट एलिमनी, बट मुस्लिम सॉ इज एज इंट्रूजन और इंफ्रिंजमेंट इन देयर पर्सनल मुस्लिम रिलीजियस राइट्स, क्योंकि ये केस जो है मैरिज का था जो पर्सनल लॉ के अंडर में आता था. एंड हियर गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट सपोर्टेड, फर्स्ट दे अपोज्ड, दे वर आरिफ मोहम्मद खान जो कि एक मुस्लिम थे बट ही वाज अ सेकुलर लीडर एंड ही क्वेश्चन्ड, उन्होंने पूरे साबानो केस के अगेंस्ट जो चीज गवर्नमेंट का एक व्यू पुट किया. बट लेटर ऑन व्हेन राजीव गांधी फेल्ट दैट द बैकलैश फ्रॉम मौलानाज माइट हैपन और इलेक्शन इलेक्टोरल आउटकम उससे इंपैक्ट होंगे, सो ही इन द प्रेशर ऑफ दैट ही टुक अ बैक सीट, he took a decision opposite. Unke jo apne closest colleague the, one of the closest colleague the Arif Muhammad Khan, he resigned on the same line. Unhone kaha ki I cannot be with you, for the same reason ki bhai aap pehle x stand le rahe ho and that that is for the principle of secular principle ke base pe le rahe ho, but here you are towing to the Maulanas who are extremely orthodox and conservative,
और आप सिर्फ एक पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटी की तरह देख रहे हो। और यहाँ पे साबानो केस में सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट, जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था उसके अगेंस्ट द डिसीजन, यू नो गवर्नमेंट चेंज द लॉ, गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट किया कॉन्स्टिट्यूशन यू नो लॉज में, एंड देयर इट सेड दैट पर्सनल मुस्लिम लॉ विल ओनली अप्लाई, यानी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट को नल एंड वॉइड कर दिया आपने। तो ये जो सिचुएशन क्रिएट हुई, सो दैट क्रिएटेड सस्पिशन अमंग द हिंदूज ऑल्सो, बिकॉज दैट लुक लाइक मुस्लिम अपीजमेंट एंड इट वॉज मुस्लिम अपीजमेंट। और फिर उन्होंने क्या, राजीव गांधी ने उस चीज को, अब उन्होंने कहा ठीक है मुस्लिम्स को कुछ किया, चलो हिंदूज के लिए भी कुछ करते हैं, एंड वॉट ही डिड, फिर उन्होंने जो ये अयोध्या में राम मंदिर था उसका ताला खुलवा दिया इन 1949। इसकी हिस्ट्री यहाँ स्टार्ट होती है 1949 में, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ऑफ अयोध्या, यू नो उन्होंने हिस्टोरियंस उनको कमनल कहते हैं, सो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ऑफ यू नो ही, उन्होंने कहा कि राम टेम्पल है यहाँ पे, उन्होंने रामलला का आइडल रखा दिया, मूर्ति रखवा दी, तो राम की मूर्ति रखवा दी। राम की जब मूर्ति रखवा दी, सडनली यू नो ये दिस बिकेम लाइक अ वाइल्ड फायर कि भाई मंदिर बन गया, हमको जाना है, राम जन्मभूमि है, द ओरिजिन ऑफ यू नो लॉर्ड राम विच इज वन ऑफ द मोस्ट एक्सेप्टेड यू नो गॉड अमंग द हिंदू कम्युनिटी। तो 1949 में जब हुआ तो यू नो नेहरू एंड पटेल एवरीबडी वॉज अनहैप्पी, उन्होंने कहा ये आप क्या कर रहे हैं, एंड दे डायरेक्टेड द स्टेट गवर्नमेंट कि भाई आप इसको बंद कराओ, बट अब आपने मंदिर की स्थापना कर दिया, मंत्री में मूर्ति रख दी, तो आप मंदिर को तो वापस कर नहीं सकते, यू कैनॉट यू नो रिमूव द एंटायर स्ट्रक्चर, दैट विल फर्दर क्रिएट मोर प्रॉब्लम इन कम्युनल टेंशन। तो उन्होंने क्या किया, टेम्पल को बंद करवा दिया, कहा ठीक है द प्रॉब्लम खत्म कर दो। सो उनकी जो यूपी गवर्नमेंट थी, दे फेल्ट कि भी आई कैनॉट रिमूव द टेम्पल ऑल टुगेदर, बट एटलीस्ट वी कैन क्लोज द टेम्पल फॉर नाउ, अभी के लिए टेम्पल हम बंद कर देते हैं। तो ये चीजें हुई। उसके बाद राजीव गांधी को जो भी उनके एडवाइजर्स, उन्होंने कहा कि सर आप ऐसा करिए ना, व्हाई डोंट यू लेट्स मेक फील यू नो फील गुड हिंदू के लिए करते हैं, व्हाई डोंट वी ओपन दैट टेंपल अगेन। और पहली बार वो उनके रिजीम में वो टेंपल ओपन हो गया, बिकॉज अराउंड दैट टाइम सेंट्रल गवर्नमेंट भी कांग्रेस की थी एंड इवन द स्टेट गवर्नमेंट वॉज अंडर कांग्रेस रूल बाई एनडी तिवारी। तो जब ऐसा हुआ तो ऑटोमेटिकली जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। बीजेपी फाउंड इट एज एन अपॉर्चुनिटी, बिकॉज अर्लियर वो बाबरी मस्जिद या राम जन्मभूमि के इशू को कह रहे थे। अब बाबरी मस्जिद में क्या था, इन द 16th सेंचुरी वन ऑफ द गवर्नर ऑफ बाबर, यू नो वो जो भी प्लेस था, नेचुरली वहां मंदिर था, एंड दैट मंदिर दैट टेम्पल वॉज यू नो डिमोलिश्ड एंड मॉस्क वॉज मेड। हिस्टोरिकली कोई गलत काम हुआ है तो आप उसको रिकरेक्ट करिए करंट में, मेरे हिसाब से कोई इशू हो गया है, सो अगर उस इशू से सोसाइटी में प्रॉब्लम और बढ़ता है तो वी शुड लीव दैट इशू, बट दैट्स बट यू नो एवरीबॉडी वांट कि भाई ठीक है वहां मंदिर बनना चाहिए, सो अगेन दैट प्रॉब्लम, एंड दैट इज वेयर सुप्रीम कोर्ट केम। फिर सुप्रीम कोर्ट का लंबा एक ट्रैक चला एंड टुडे द डिसीजंस हैव कम कि भाई वहां पर देयर इज अ स्ट्रांग आर्कियोलॉजिकल बेसिस दैट टेम्पल वॉज देयर, एंड और उस पर भी एक जो है मिडिल ग्राउंड बनाया गया कि भाई ठीक है टेम्पल शुड बी देयर एंड मुस्लिम शुड बी गिवन अनदर प्लेस वेयर दे कैन हैव मॉस्क। तो इस तरह से चीजें जो है आज फिर भी, बट आप देखिए ना हिस्टोरिकली क्या ये इसकी जरूरत थी इस कॉन्फ्लिक्ट की, शायद नहीं। क्या हम कह सकते हैं कि दिस कॉन्फ्लिक्ट लेड टू डेवलपमेंट ऑफ कंट्री, आई वुड से नो, इट क्रिएटेड सस्पिशन अमंग द माइंड ऑफ पीपल। अब वहां मंदिर है नहीं है, या मंदिर बन गया या बगल में मॉस्क बन गया, अरे बैठ के कहते हैं हाँ भाई ठीक है, अगर मुस्लिम कम्युनिटी आगे के आगे कह देती कि ठीक है भाई कुछ गलतियां हुई हैं चलो इसको आप ले लो, हम बगल में मॉस बना लेते हैं, बट दे वर ऑल्सो एडमेंट, हिंदी कम जो इसमें बिलीव करते हैं दे वर ऑल्सो एडमेंट। सो एक स्टेलमेट सिचुएशन है तो प्रॉब्लम सोल्यूशन, बिकॉज हमको सबको अपना चाहिए एज अ सोसाइटी में, यू नो यू हैव टू टेक गिव एंड टेक होना चाहिए, एंड दैट इज हाउ द प्रॉब्लम ऑफ हिंदू कम्युनलिज्म स्टार्टेड। बीजेपी टुक दैट एडवांटेज, बीजेपी को फायदा हुआ, एंड देन फ्रॉम 2 दे बिकेम 89, 84 में 2 सीट मिली थी फिर वो 89 सीट हो गई, एंड देन द जर्नी स्टार्ट फ्रॉम देयर। So the communal organizations, multiple communal organizations, and these are fringe element. Largely, log, you know, VHP ho gaya, Bajrang Dal ho gaya, jo bhi inki religious belief hai, they talk about Hindu interests, Hindu society, but they are traditional, they are conservativist, and that is true for Muslims also. Wahan bhi Jamaat-e-Ulema hai, ya fir bahut sare jo communities hain, jo religious organizations hain, Deoband hain, they are also conservative. So agar aap inki baat kar rahe ho, to aap unki hi baat kariye. You have to talk on both sides, then only things. Then only people will look inside. When you question one religion but you don't question other religion, tabhi problem hoti hai. And I think the political parties in India, who want to run the country, they exploit the situation. And common, hamare aap jaise log
जो है इससे इन्फ्लुएंस होते हैं, बिकॉज उनको तो पॉलिटिक्स करके अपने इलेक्शन को इंश्योर करना है. दैट बिकेम द बेसिस फॉर कम्युनल वायलेंस इन इंडिया. आपको पता ही है पार्टीशन वॉज अ बिग ब्लॉट ऑन आवर हिस्ट्री. इवन दो इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस बट इट क्रिएटेड सस्पिशन एंड हॉस्टिलिटी अमंग द कम्युनिटी, और उसमें डेकेड्स लगे निकलने में. 1984 सिख रायट, ओके, दैट वॉज ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ सिख कम्युनलिज्म. इट स्टार्टेड फ्रॉम सिख कम्युनलिज्म एंड देन इवेंचुअली जो है रॉयट्स हुए, ओके, पीपल डाइड, सो मेनी पीपल. साबानो कॉन्ट्रोवर्सी, राम जन्मभूमि 1992 में जो है बाबरी मस्जिद गिरी, उससे जो वायलेंस क्रिएट हुआ. सो ऑल दीज यू नो काइंड ऑफ क्रिएटेड यू नो अ वेरी यू नो विशियस एटमॉस्फेयर एंड दैट दे क्रिएटेड अ सस्पिशन अमंग बोथ द कम्युनिटीज, हिंदूज एज वेल एज मुस्लिम. तो मेरा ये मानना है कि एवरी कम्युनिटी हैव टू लुक इनसाइड, हैव टू यू नो इंट्रोस्पेक्ट इनसाइड एंड कि हम कैसा इंडिया चाहते हैं, व्हाट काइंड ऑफ कंट्री यू वांट. अ कंट्री वेयर एवरीबॉडी कैन लिव टुगेदर, अ कंट्री वेयर हार्मनी बिकम्स अ कॉमन प्लेस. फॉरगेट अबाउट रिलीजन, थिंक अबाउट लॉजिक. Can we say a country such big as India जहाँ पर एक basic harmony ना हो? And if you question one religion, you should question other religion. दोनों तरफ हमें question करना होगा. You can't just question one side and can't question another side. I personally believe that media or Western media or Indian media कई कुछ सारे लोग हैं, वो one-sided picture की बात करते हैं. You know, one people will support one group, other people will support other group. You know, truth कहीं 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 ना कहीं बीच में है. You know, there's a minority community in India. वहां भी प्रॉब्लम है, मेजोरिटी कम्युनिटी है वहां ही प्रॉब्लम है. जब आप दोनों की बात करोगे एंड द स्टेट विल यू नो यूज अ वेरी स्ट्रॉन्ग यू नो इन्फ्लुएंस या फिर अपने तरीके से इंश्योर करेंगे कि इस तरह का प्रॉब्लम ना हो, तो ही जो है एक अच्छा रास्ता बनेगा. बिकॉज बोथ कम्युनिटीज फील की भी हाँ दोनों एंड से प्रॉब्लम है, चलिए इसका रास्ता निकालते हैं. लेटर ऑन द गुजरात वायलेंस हैपेंड, अगेन इट हैड इट्स ओरिजिन इन द कार सेवक कमिंग फ्रॉम यू नो अयोध्या एंड गोधरा में जो इंसिडेंट हुआ. उत्तर प्रदेश में वायलेंस हुआ इन वेस्ट यूपी, दैट वाज अगेन बिटवीन हिंदू एंड मुस्लिम्स. मोस्टली द जो रॉयट्स थे दे वर मोस्टली अर्बन इन नेचर. एंड हु वर द पीपल इन रॉयट, रॉयट्स में जो मैक्सिमम पार्टिसिपेंट थे कौन थे? क्या वो पढ़े लिखे लोग थे? नो, दे मोस्टली पीपल फ्रॉम लोअर इनकम ग्रुप, पीपल हु वर लेस एजुकेटेड और यू नो पीपल हु यू नो हु वर एक्चुअली यू नो दे यूज देयर फ्रस्ट्रेशन, दे वर यू नो उनको इंस्टिगेट किया रिलीजन के नाम पे एंड दैट इज हाउ दे बिकेम द पार्टी टू द एंटायर वायलेंस. तो प्रॉब्लम वहां था. एंड जो यूपी का जो वायलेंस था दैट वाज यहाँ तो विलेजेस में हुआ था. मोस्टली द वायलेंस और कम्युनल वायलेंस यूज्ड टू बी अर्बन फिनोमेना, विलेजेस में कभी इस लेवल पे नहीं पहुंचा था. विलेजेस यूजली यू नो मोस्टली वर अंडर हार्मोनी सिचुएशन एंड हियर वी सॉ दैट इवन इन विलेजेस जो है बहुत तेजी से स्प्रेड हुआ. देन वी हैड अ मॉब लिंचिंग वॉज प्रेवलेंट इन इंडिया, ऑलमोस्ट 90 पीपल डाइड. नाउ मॉब लिंचिंग में मीडिया ऑल्सो यू नो एडेड यू नो फ्लेम टू यू नो फायर में जो है आपने और घी डाला. The problem here is what, you know, if कहीं कोई दो कम्युनिटी के बीच वायलेंस हो जा रहा है या दो कहीं एक नॉर्मल वायलेंस भी हो जा रहा है एंड वन इज ऑफ एक्स कम्युनिटी एंड अदर इज ऑफ वाई कम्युनिटी, यू विल यू ट्रीट इट एज यू नो एज अ रिलीजियस इशू. दो लोगों के बीच लड़ाई हो गई, यू नो वन पर्सन इज फ्रॉम यू नो अपर कास्ट और हाई कास्ट और अदर पर्सन इज फ्रॉम शेड्यूल कास्ट, आप कहोगे दलित वायलेंस हो गया. सो बिकॉज यू नो दैट सेंसेशनलिज्म, येलो जर्नलिज्म वर्क्स फॉर यू नो फॉर देम एंड दैट इज हाउ दे विल बी एबल टू सेंसेशनलाइज न्यूज. तो मॉब लिंचिंग का भी जो इशू बहुत बढ़ा एंड आई थिंक मॉब लिंचिंग की कुछ रियलिटीज भी थी. स्टेट हैज रिसोर्सेज, दे हैव यू नो दे हैव पुलिस, दे हैव इन्फोर्समेंट एजेंसीज, दे हैव यू नो दे कैन डू एंड चेक सच थिंग्स, बट जब तक वो उनके इंटरेस्ट को एंड कर रहा है शायद वो दे वुड नॉट लेट द राइट पिक्चर कम. सो दे हैव बीन मैन्युफैक्चर्ड कम्युनल वायलेंस, द पोलराइजेशन इज हैपनिंग टूडे, सोशल मीडिया र्यूमर्स, यू नो देयर सो मेनी. अभी कोरोना जिहाद का एक चल रहा है, देयर इज वन कम्युनिटी. चीजें ऑफकोर्स कुछ गलतियां हुई हैं, देर आर पीपल फ्रॉम यू नो ऑफ सर्टन ग्रुप जिन्होंने ये गलत किया है, यू विट वी शुड क्रिटिसाइज देम, बट यू कांट मेक द होल कम्युनिटी यू नो आपको आप क्वेश्चन मत करो. ठीक है, कुछ लोगों ने जो गलत किया उसमें वो कंजर्वेटिव जिन्होंने किया है उनको आप क्वेश्चन करो, बट ऑन द अदर साइड इवन द जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो लिबरल्स हैं दे शुड ऑल्सो कम एंड क्वेश्चन देम एंड दे शुड डू इट इन अ वेरी स्ट्रॉन्ग. आपको डिफेंसिव होने की जरूरत नहीं, आप क्वेश्चन करो. यू शुड क्वेश्चन योर ओन लीडर्स बिकॉज इफ That is how you do. It will generate a faith. कि हाँ भाई ठीक है, गलती हुई है. Of course, it was a grave misconduct which happened. आप सोचो कि उसकी वजह से कितना जो problem हो रहा है. And it is true for everybody. We had one Sikh leader, you know, preacher थे, उनकी वजह से हुआ. So there are instances across. But जो भी होगा, you know, उसको आप question भी करना पड़ेगा. And there is a अगर आप उस basis पे religious lines पे divide create होगा. Because there are 14 crore Muslims, out of that probably few thousand did it. So we cannot, you know, say that entire community is, you know, responsible for that. You should question those people
बट अगेन यू शुड नॉट डिफेंड एट द सेम टाइम. आप डिफेंड मत करो, वो भी गलत है. तो आप दोनों तरफ से यू नो बिकॉज देयर आर पीपल दे विल ट्राई टू पुट यू नो पार्शियल पिक्चर व्हिच इज बैड फॉर सोसाइटी एंड दैट इज वेयर अ कॉमन एजुकेटेड पीपल ऑल्सो फील कि भाई यू नो मीडिया एक जो है एक नैरेटिव क्रिएट कर रही है. And one media is creating one narrative, other media is creating another narrative. So, you know, we have to be conscious of these important things. And as a leader, kal ko aap administration mein jaoge, police mein jaoge, jab aap run karoge country ko, to main aapko ye sari problem dekhne ko milegi. And the first thing which will come to your mind is, kaise harmony generate karein? How do we ensure? And you have to use your common sense. Aapko samajhna padega kaise hum harmony ko generate karein, kaise cheezein normal ho. So that is how the communalism can be understood. Okay, so now we'll start with caste and untouchability. Yes. So caste-based discrimination and untouchability, वो समझने की कोशिश करते हैं. As I mentioned, these are topics जो Indian society में अलग से cover होते हैं detail में. Communalism is also a topic. तो communalism को मैंने basic level पे discuss किया. I have not gone into detail of communalism, you know, of in terms of क्या तक होने चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए. तो I have discussed communalism in a basic level. So that अगर आपको general कहीं discussion में आया, answer में आया, तो आप समझ सकते हो. Indian society में हम वैसे भी इसको detail में पढ़ते हैं. जहां तक कास्ट की बात है, व्हाट एग्जैक्टली इज कास्ट? कास्ट एक तरह से सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है. ओके, द हिस्ट्री ऑफ कास्ट इज अराउंड 2500. अगेन जो डॉक्यूमेंटेड फैक्ट्स हैं बाय वेरियस इंडोलॉजिस्ट, बहुत सारे जो हमारे इंडोलॉजिस्ट जो इंडियन सोसाइटी को स्टडी करते हैं, सो दे हैव डॉक्यूमेंटेड यू नो एंड मल्टीपल सोर्सेज हैं. एंड यू हैव फाउंड सो रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं जहां पे कास्ट का मेंशन है. सो वी हैव फाउंड दैट कास्ट इज अ वेरी ओल्ड इंस्टीट्यूशन, ऑलमोस्ट 2500 ईयर्स अगो. बट कास्ट का ओरिजिन कास्ट के फॉर्म में नहीं था, इट वॉज मोर ऑफ अ ओपन सोसाइटी के फॉर्म में था. एंड दिस ओपन सोसाइटी वॉज इन द फॉर्म ऑफ वर्ण व्यवस्था. ओके, वर्ण सिस्टम था या वर्ण व्यवस्था थी. इन वर्ण सिस्टम यू विल डिवाइड सोसाइटी, एक तरह डिविजन ऑफ लेबर होगा. नाउ डिविजन ऑफ लेबर कैसे होगा? डिविजन ऑफ लेबर के फॉर्म में, सो वील हैव पीपल हु विल बी डिवाइडेड इन टर्म्स ऑफ लेबर. ठीक है, सो दे विल बी ब्राह्मण्स, दे विल बी क्षत्रियास, दे आर वैष्णवास, दे आर शूद्रास. तो ये चार जो है आपके कास्ट वर्ण व्यवस्था में लोग होंगे. And everybody will have their own work. Okay, Brahmins will do academic work. Kshatriyas will be administrators as well as rulers. The trade and business will be done by Vaishyas. And the other work will be done by manual labor, jo hai, wo Shudras karenge. So, but this division of labor, ye open system tha. It was open system, which means it was based on merit. Yani, agar aapka padhai mein man lagta hai, toh you can become a Brahmin. Agar aap, you know, you want to become a soldier, you can become Kshatriyas. Okay. So it was a merit-based system, it was open system, and it had social mobility. Yani, aap ek system se, agar aapko man karta hai, aap agar ek shudra ho, if you want to become Brahmin, you can become. So that was ek open system tha. But then what happened, mostly in the almost 1000 years ago, jo hai aapka medieval phase mein ye start hone laga, ye jo system tha, they started, you know, becoming a closed system. And closed system mein, what happened, that a conservative जो लोग थे या फिर जो लोग एंड स्पेशली आई थिंक जो ब्राह्मण्स वर द पीपल हु एक्चुअली वर द पीपल हु क्रिएटेड ये द आइडिया. एंड बिकॉज दीज वर द एजुकेटेड पीपल, दे यूज्ड टू राइट प्रिंसली प्रीस्टली एकेडमिक सिचुएशन सारा. बिकॉज रिमेंबर रिलीजन वाज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर. रिलीजन यूज्ड टू डिवाइड सोसाइटी, कैसे चलेगी वो रिलीजन डिसाइड करता था. आपकी लाइफ कैसे चलेगी, आप बिजनेस कैसे करोगे, आप पूजा करोगे, रिचुअल. सोसाइटी बहुत स्ट्रांग थी, तो सोसाइटी एक स्ट्रॉन्ग सोसाइटी में रिलीजन का एक इंपॉर्टेंट रोल था, कल्चर का इंपॉर्टेंट रोल था जहां देखने को मिलता था. सो दे काइंड ऑफ ब्रॉट अ क्लोज सिस्टम एंड इट डिड नॉट हैपन इन इयर्स, इट हैपेंड इन ऑलमोस्ट यू नो ऑलमोस्ट फ्यू सेंचुरीज लगा इसको होने में. एंड देन दे बिकेम अ क्लोज सिस्टम और ये क्लोज सिस्टम बना कास्ट सिस्टम. और इस कास्ट सिस्टम में जो जहां था उस टाइम जब क्लोज सिस्टम हुआ, दे बिकेम अ पार्ट ऑफ दैट. सो हियर सोशल मोबिलिटी इज जीरो. दैट मीन्स आपका जो कास्ट सिस्टम है, आपका जो स्टेटस है, the status is ascribed in nature. Ascribed का मतलब ये है कि by birth. ठीक है, फिर कहा गया caste system is dvija born, you are twice born. Dvija, okay, dvija born, आप twice born हो. Twice born हो कहने का मतलब once आप एक अपने जो है biological birth होता है, फिर आपको societal birth होता है. So biological birth you are born as a human being. Okay, you are born as a male or female or gender whatever. Then there is societal birth because you become a part of the caste system. So one, ab ye caste system is closed ho gaya, which means is a closed system and there is no social mobility. Social mobility ka concept khatam ho gaya. Aap agar kshatriya ho to kshatriya rahoge, aapka bachcha kshatriya rahega, uska bachcha bhi kshatriya hoga, koi brahmin hoga to brahmin rahega, koi vaishya hoga to vaishya hoga. And that is how, and the religious text were changed, religious text mein amendments hue
और उस अमेंडमेंट्स में आपने क्या कर दिया, यू मेड इट इवन मोर, यू कंफर्मड इट, जब आपने कंफर्म किया इट बिकेम एक्सेप्टेड, वो नॉर्मल हो गया। तो अब दिस इज वेयर द प्रॉब्लम स्टार्टेड, व्हेन दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम स्टार्टेड देन इट बिकेम फॉसिल्ड, इट बिकेम अनचेंजेबल। और आज जो हम कास्ट सिस्टम को देख रहे हैं, आज तो इस फॉर्म में नहीं है, बट दैट इज हाउ। सो कास्ट एज अ फॉर्म ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, स्ट्रेटिफिकेशन मतलब लेयर्स है, which gets sanctioned from and integrally interwoven in the Hindu religion. So, ये जो Hindu religion में जो changes हुए, Hindu religion is a very old religion, a very ancient religion, उसका जो document history almost 5000 years का है, तो इस चीजों में जो है चीजें start होना start हुई। अब क्या हुआ, इस caste system में there are four, you know, caste, और फिर एक और caste था जिसको हम लोग outcast बोलते थे, okay? So, there are four caste and there another called outcast, and these outcast were called as untouchables. ठीक है, तो ये जो कास्ट थे इनका तो अपना अपना एरिया डिफाइंड था, बट अदर वर अनटचेबल्स, जो हम जिनको हम दलित्स, बाद में दलित्स बोला गया, दे वर अनटचेबल्स, एंड दैट इज हाउ इट वाज देयर। सो व्हेन ब्रिटिशर्स केम, दिस सिस्टम वाज एग्जिस्टिंग इन इंडिया, और इन्होंने, ब्रिटिशर्स ने थोड़ा बहुत कोशिश भी करी, बट देन ब्रिटिशर्स फाउंड दैट इंडिया इज अ वेरी स्ट्रांग सोसाइटी, एंड दे सेड दैट आप एक इंडियन को, हिंदू को आप रूल तो कर सकते हो, बट डोंट play with their caste, don't play with their, you know, rituals, उनके साथ आप छेड़छाड़ मत करो, otherwise वो नाराज हो जाएंगे, because you were so aligned to your caste, you are so aligned to your cultural heritage, you are so aligned to the ritual thing that is happening inside your caste, वो good या bad जो भी हो आप उसको follow करते हो, and it has been passed from generations to generation, so that is how the caste system, you know, was seen, और इस तरह से चीजें देखने को मिली, यानी caste system में चार caste थे, जो maybe they are clean caste and other were unclean caste. In fact, caste system, that is where caste system is also based on the concept of purity and pollution. Okay, purity and pollution. So, jo buddhi, jo apna, somebody is using his head, you know, apna dimag use kar raha hai, buddhi use kar raha hai, rituals kar raha hai, padhai kar raha hai, so that is pure. If you are, aap nahar naha rahe ho, to you pure ho. Agar aap naha nahi rahe ho, to you impure ho. Pollution ka concept aaya. Har cheez mein. So, caste system mein concept of purity and pollution happened, जहाँ पे जो भी आप कर रहे हो उसमें, you know, something is pure or unpure concept आना start हुआ. If somebody is doing a manual work, so that is unpure work. जो उसमें भी और भी manual work कर रहा है, maybe वो जानवर को हटा रहा है, जानवर की चमड़ी निकाल रहा है, so वो चमार हो जाएगा. कोई उसमें और भी menial काम कर रहा है, तो वो, you know, वो outcast हो जाएगा, because that is linked with pollution. तो जितना पोल्यूशन वाला काम करेगा, जितना मीनियल वर्क करेगा, जितना गंदा काम, बिकॉज सोसाइटी ने डिफाइन कर दिया ना, ये काम गंदा है और ये काम अच्छा है. ओके, सो समबडी हु कैन रीड टेक्स्ट रिचुअल, हु कैन रीड, यू नो, वो पंडित बन जाते हैं या पूजा कर सकते हैं, समबडी हु बिकम रूलर, यू नो, एडमिनिस्ट्रेटर्स बन जाएंगे, वॉरियर्स बन जाएंगे, ट्रेडर्स बन जाएंगे बाकी लोग. सो इस तरह से हमने जो है कास्ट सिस्टम को देखा. नाउ कमिंग टू हियर, द फोकस वॉज द कास्ट सिस्टम, और इस कास्ट सिस्टम हम एक चीज और देखने की कोशिश कर रहे हैं, that can with logic, do you see it is human? No, it is not. Caste system mein historical ek tarah se ek wrongings thi, and that historical, there were centuries of historical wrongings. Ab centuries of historical wrongings mein jo lower caste group ke the, especially jo hai aapke untouchables the, ya even shudras to an extent, untouchables mainly, they were impure, they did very menial and dirty work, okay, aur is menial dirty work mein they were outcast, they cannot live with normal caste, wo normal jo village based society hai unke sath wo reh nahi sakte the, they are supposed to stay within the village. aap aaj bhi jaoge to villages mein you will find that ye dalit basti hai, yahan par x caste ke log rehte hain ya y caste ke log rehte hain, to is tarah ka aapko aaj bhi dekhne ko milega villages mein, and that is how it was, had a house has always been there. So, ये जो impure होंगे, menial काम करेंगे, they will be outcast and they will live in a hamlet outside village या village की किसी कोने में रहेंगे. They practically will have no access to, you know, इनको जो village resources है, no access to या access of, you know, common resources. ठीक है, common resources जैसे pond होगा, या फिर आपका, you know, village का well होगा, या फिर कोई agricultural land होगा, उनको access नहीं मिलेगा. इस टाइम एक कंसेप्ट था जजमानी सिस्टम का, देयर यूज्ड टू बी अ जजमानी सिस्टम. एज आई सेड, ये सारा इन हिस्ट्री का पार्ट है, इंडियन सोसाइटी का पार्ट है, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू. सो जजमानी सिस्टम में क्या था ना, हाउ विल दे सर्वाइव,
Now here they used to do menial work. Menial work करेंगे, सफाई करेंगे, जानवर का चमड़ा हटाएंगे या जो भी काम करेंगे, and hence they will be given you know something. उस काम, because वो काम भी society में सब काम है, तो वो काम भी जरूरी है. Okay, so they will go you know, अगर कोई death हो रही है तो वो जलाने वाला काम में सारा चंडाल कर रहा है. तो इस तरह concept बना. और जजमानी system में the people who took the services of these people will pay something to them. और वो pay मतलब kind में करेंगे, food दे देंगे, कुछ राशन दे देंगे, कुछ सामान दे देंगे, you know. So that system used to work like that. So यहाँ भी एक division of labor था, everybody was doing. But the problem इसमें क्या था, that this basis of identifying people on the basis of the work, and that too it had exploitative element. और वो exploitation extreme level पे था. They had practically no education, no access to resources. They were denied, you know, basic things in life. So actually, it was inhuman. So ये जो historical, जब Britishers आए, उन्होंने देखा, they understood this thing. फिर उन्होंने कहा कि these are not normal class. They are depressed class. ठीक है, ये depressed class हैं. और बाद में यही depressed class को scheduled caste बोला गया. And scheduled caste में जो आपके Dalits हैं, वो तो हैं ही हैं. Untouchables तो हैं ही हैं. बट उसमें कुछ शुद्रा वाले को भी, तो टोटल मिला के आपने जो है शेड्यूल कास्ट बनाया. एंड दीज शेड्यूल कास्ट वो आइडेंटिफाइड एज पीपल हु रिक्वायर अ सर्टेन. अब हिस्टोरिकल रॉन्गिंग्स को हमें सही करना होगा, वो असेट डिस्ट्रीब्यूशन हो. एंड इट इज नॉट ओनली सोशल, इट इज नॉट ओनली इकोनॉमिकल, इट इज बियॉन्ड दैट. सोशल, इकोनॉमिकल, एजुकेशन, हर लेवल पे एक सेंस ऑफ डिप्राइवेशन हुआ है उस पूरी इस कम्युनिटी का, उस पूरे इस ग्रुप का, सोशल ग्रुप का. एंड दैट हैज हैपेंड फॉर सेंचुरीज, एंड दैट हैज टू बी करेक्टेड. So untouchables or Dalit are the members of lowest social status in the Hindu caste system. They were, the meaning is called oppressed, and the members gave this group themselves a name in 1930s. So Dalits were born below caste system. Achha, maine kya kaha? Indian society was very strong. Agar society bahut strong hai, which means ki aap apna religion change karoge, but society change nahi kar sakte ho. Lot of people felt that why don't we convert? So humne conversion start kiya. So conversion mein, for example, Hindus, Muslims, हिंदू मुस्लिम बन गए या क्रिश्चियन बन गए या आपने बुद्धिज्म अडॉप्ट किया, तो आप जो है यू चेंज योर रिलीजन. यू बिलीव दैट द रिलीजन लाइक इस्लाम और रिलीजन लाइक क्रिश्चियनिटी डज नॉट हैव द कंसेप्ट ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, डज नॉट हैव अ कंसेप्ट ऑफ कास्ट बेस्ड. अगर ये कंसेप्ट ऑफ कास्ट मुस्लिम्स में नहीं है, तो हम क्यों ना अपना रिलीजन कन्वर्ट कर लें. तो जब आपने अपना रिलीजन कन्वर्ट किया, बट रिमेंबर रिलीजन दोनों लोगों ने कन्वर्ट किया, एक अपर कास्ट हिंदू ने भी कन्वर्ट किया. ओके, सो एक अपर कास्ट हिंदू जो अपने आप को क्षत्रिय बोलता है, ओके, सो जब उसने कन्वर्जन किया, सो ही बिकेम पठान. ठीक है, और सिमिलरली एक लोअर कास्ट जो है हिंदू ने भी कन्वर्जन किया, जब उसने कन्वर्ट किया तो वो जो है अशरफ बन गया. सो नाउ कहने का मतलब यह है कि इवन इन मुस्लिम्स देयर इज अ कास्ट सिस्टम. अगर आप मुस्लिम्स में भी अगर आप शादी होती है तो वहां कास्ट पहले देखा जाता है. कास्ट इज अ फिनोमिना, अ सोशल फिनोमिना, अ सोशल प्रैक्टिस व्हिच इज फॉलोड ओनली इन इंडिया. इट हैज नो अदर प्लेस इन द वर्ल्ड, एंड दैट इज ट्रूली लिमिटेड टू इंडियन सोसाइटी. व्हिच मींस विद इन इंडियन सोसाइटी कोई हिंदू से मुस्लिम बन रहा है तो वो रिलीजन चेंज करेगा, बट कास्ट चेंज नहीं होगा उसका. वो कास्ट अपने साथ लेके जाएगा, बिकॉज एक जो अपर कास्ट जो कन्वर्ट हो रहा है वो लोअर कास्ट से शादी नहीं करेगा. दैट इज ट्रू फॉर क्रिश्चियंस ऑल्सो. क्रिश्चियन में भी दलित क्रिश्चियन है, उनका चर्च अलग है. यू विल बी सरप्राइज टू नो कि यू नो, सो दैट इज वेयर इट इज. सो कास्ट सिस्टम इज देयर नॉट ओनली इन वन रिलीजन, इट इज अक्रॉस रिलीजन. पीपल हु चेंज देयर कास्ट चेंज देयर रिलीजन, बट दे कुड नॉट चेंज देयर कास्ट, एंड दैट इज हाउ द प्रैक्टिस इज स्टिल देयर. तो आप सोचिए कि ये कितना स्ट्रॉन्ग एलिमेंट है सोसाइटी का. और आज टुडे थिंग्स आर मच मेलोड, बट इवन टुडे आज भी काफी हद तक ये देखने को मिलता है. सो कास्ट सिस्टम has provided legitimation from material inequality to exploitation and oppression of lower caste. So, कहीं ना कहीं caste system में देखने को मिलता है. अगर आप village में रहे हो, urban areas are practically devoid of caste system, but rural areas में काफी कम हो गया पहले से, but आज भी कहीं ना कहीं देखने को मिलता है. So, that is how the concept of, but here we are talking about untouchability. So, untouchables were identified first by Britishers at depressed class, later on उन्होंने scheduled caste कर दिया. You know, the leaders of various political parties, you know, जो oppressed थे उन्होंने अपने आप को दलित identify किया. गांधी जी, that is महात्मा गांधी, gave the term हरिजन, हरि के जन यानी गॉड के बच्चे.
So that is how the term was given, because he wanted to use a euphemistic तरीके से एक अच्छा एक word देके, he wanted to ensure कि society में जो है चीजें बदले. तो untouchables had the problem, because untouchables में ये सारा था, lack of resources, income, property, exploitation, यहाँ तक था. और वो elements extreme level पे था, that means उनका रहना अलग था, उनका चलने वाला area अलग था. You know, जब धूप होती थी तो you know, you, आपका शेडो भी नहीं पड़ना चाहिए हाई कास्ट पे. हाई कास्ट को भी ध्यान देना था कि उनका शेडो उन पे ना पड़े. अगर गलती से यू बाय सम रीजन यू केम इन कॉन्टैक्ट ऑफ अ लोअर कास्ट या दलित के कॉन्टैक्ट में आप आगे गलती से भी आप टच कर लिया या कहीं से कॉन्टैक्ट में आ गए आप, तो आपको एक रिचुअल यू नो एक प्योरिफिकेशन रिचुअल प्योरिफिकेशन में जाना पड़ता था, सो दैट यू कैन यू नो यू कैन कम आउट ऑफ दैट. तो आप सोचिए कि अनटचेबिलिटी का प्रैक्टिस कितना एक्सट्रीम था. शायद ये सब किताबों में ही डॉक्यूमेंटेड है, आज देखने को मिलता है, बट इसके रेमिनेंट्स बहुत कम नजर आते हैं. इट इज स्टिल देयर. सो फैक्टर्स दैट लेड टू अपलिफ्टमेंट ऑफ अनटचेबल्स. सो एक चीज तो तय थी कि अनटचेबिलिटी एक सोशल प्रैक्टिस है विच इज एक्सट्रीमली इनह्यूमन, इट इज डिवाइड ऑफ ह्यूमन राइट्स, एंड इट हैज नो रेलेवेंस इन द प्रेजेंट मॉडर्न लिबरल डेमोक्रेटिक सोसाइटी. आज के समाज में ऐसी प्रथा की कहीं कोई जगह नहीं है. द ओनली वे इज रिपरेशन, यानी आपको जो गलतियां हुई उसको सही करना पड़ेगा. एंड दैट इज वेयर थिंग्स जो है चेंज होना बदलना स्टार्ट हुई. प्री इंडिपेंडेंस में द आइडेंटिफिकेशन स्टार्टेड, सोशल रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्ट हुआ. एंड द सोशल रिफॉर्म मूवमेंट वाज स्टार्टेड बाय मेनी पीपल. द रिलीजियस रिफॉर्मर्स जो थे वो मोस्टली अपर कास्ट के थे, बाद में लोअर कास्ट ग्रुप के भी लोग आए. इकोनॉमिक फैक्टर्स ऑल्सो वर इम्पॉर्टेंट. फॉर एग्जाम्पल कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर स्टार्टेड, विच मीन्स जो विलेज बेस्ड ओरिजिनल सिस्टम था दैट काइंड ऑफ स्टार्टेड चेंजिंग, एंड एग्रीकल्चर प्रोडक्शन वेंट अप. एग्रीरियन रिलेशंस चेंज होना स्टार्ट हुए. कॉन्ट्रेक्चुअल रिलेशन स्टार्ट हुए. दीज पीपल गॉट एम्प्लॉयमेंट ऑल्सो. पीपल मूव्ड फ्रॉम विलेजेस आउटसाइड विलेजेस, वो शहर में आए. फैक्ट्रीज, मंडीज, गवर्नमेंट सर्विसेज, आर्मी, सो दे ऑल गॉट एम्प्लॉयमेंट. एंड दिस एम्प्लॉयमेंट वॉज ओपन फॉर एवरीबडी. यू नो इसमें अपर कास्ट के लोग भी आए, लोअर कास्ट के लोग भी आए. अर्बनाइजेशन हुआ. एंड हेंस द ओल्ड सिस्टम ऑफ विलेज बेस्ड क्लोज सिस्टम कुड नॉट एग्जिस्ट एनी मोर. एंड दैट इज वेयर इट इज इंपॉर्टेंट टू इंश्योर की ये अनटचेबिलिटी सिस्टम का जो रेलिवेंस था वो धीरे धीरे पहले से कम होना स्टार्ट हुआ. बट इट इज स्टिल देयर. प्री इंडिपेंडेंस में कास्ट सिस्टम विलेजेस में एकदम एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग था, बट अर्बन एरियाज में यू कुड सी चेंजेस. देन देयर वाज सोशल रिफॉर्म. 19th सेंचुरी में रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्ट हुए. ओके, एक कॉमन सेंस. ऑल दीज जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्मर्स थे दे वर मेनली अगेंस्ट रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सी, रिलीजियस कंजर्वेटिज्म, उनके प्रैक्टिसेस. एनीथिंग विच इज अगेंस्ट वुमेन, अगेंस्ट ह्यूमन शुड बी क्वेश्चन. तो डिफरेंट लीडर्स यू नो फॉलो डिफरेंट अगेंस्ट, वेंट अगेंस्ट डिफरेंट प्रैक्टिसेस. Similarly, we had movements by Jyotiba Phule in Maharashtra, maybe the first, to start education for lower caste group. Sri Narayan Guru, SNDP movement in Kerala. So all that, you know, started by different people across various. Mahatma Gandhi came out. Mahatma Gandhi felt that the only way is abolition of untouchability. Or a national movement ki tarah, because he found that it is a social malaise, it is a social malady, it is a problem. And it problem ko humko हिंदू सिस्टम को रिफॉर्म करना होगा. ही वाज सपोर्टिव ऑफ वर्ण व्यवस्था, बट ही वाज अगेंस्ट द कास्ट सिस्टम एंड द नेगेटिव इन्फ्लुएंस ऑफ कास्ट सिस्टम. सो लेटर ऑन वाइकोम सत्याग्रह, ग्रूवर सत्याग्रह, ये सारे हिस्टोरिकल जो इवेंट्स थे विच वाज बेस्ड ऑन द आइडिया ऑफ अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी. एंड ही स्टार्टेड यू नो हरिजन का कंसेप्ट एक हुआ. ही आस्क्ड द हिंदूज, आस्क्ड द यू नो पीपल दैट यू हैव टू चेंज थिंग्स, यू हैव टू यू नो रिपरेशन करना होगा, आपको सही करना होगा. इट इज नॉट अ स्मॉल थिंग, इट इज नॉट अ इजी थिंग. जो सैकड़ों साल चला आ रहा है उसको आप साल दो साल में नहीं बदल सकते हो, बट एटलीस्ट द प्रोसेस स्टार्टेड. ऑल द लिबरल लाइक माइंडेड पीपल स्टार्ट थिंकिंग ऑन द सेम लाइन. देन ओके, सो गांधी अपोज द कम्युनल अवार्ड. ब्रिटिशर्स ने इसको सही करने के लिए अगेन दे फाउंड अपॉर्चुनिटी डिवाइड करने के लिए. उन्होंने कहा क्यों ना ऐसा करें कि जो डिप्रेस क्लास है इनके लिए अलग जो है रिजर्वेशन क्रिएट करें आउटसाइड द रिजर्वेशन सिस्टम, हिंदू सिस्टम के बाहर इनको कर देते हैं. सो दैट वॉज मैकडोनल्ड अवार्ड, कम्युनल अवार्ड बोलते हैं. प्रपोजल वॉज मेड टू ग्रांट डिप्रेस क्लासेस रिजर्व सीट्स इन लेजिस्लेचर. अब रिजर्व सीट लेजिस्लेचर का मतलब कि इसमें सीट्स ही रिजर्व नहीं होंगी, इसमें जो वोटर जो वोटिंग होगा वो भी रिजर्व होगा. ओनली द डिप्रेस क्लास विल वोट. ओके, सो दैट वाज वेरी, दैट इज व्हाई इसको हम कम्युनल कहते हैं, कि कम्युनल बेसिस पे था. ऐसी 1909 में भी हुआ था. ओके, जब मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म हुआ था तो रिजर्व बेस्ड ऑन सेपरेट इलेक्टोरेट. महात्मा गांधी सैट यू नो फास्ट अनटू डेथ. एंड इवेंचुअली जो डिप्रेस क्लास के लीडर्स थे, फॉर एग्जाम्पल भीमराव अंबेडकर, फिर उन्होंने इस बात को माना. बिकॉज भीमराव अंबेडकर हैड अ डिफरेंट व्यू देन महात्मा गांधी. ही वांटेड टू
इराडिकेशन ऑफ कास्ट सिस्टम इटसेल्फ, तो उन्होंने कहा कि हिंदू सिस्टम में रिफॉर्म होने का चांस बहुत नहीं है, हमें हिंदू सिस्टम को ही छोड़ना पड़ेगा. ओके, सो गांधी वाज ऑफ द व्यू दैट वंस दे वर सेपरेट फ्रॉम हिंदूज इट वुड बिकम डिफिकल्ट टू चेंज हिंदू सोसाइटीज एटीट्यूड टुवर्ड्स देम. उन्होंने कहा कि अगर आप बाहर चले जाओगे तो एटीट्यूड नहीं बदलेगा, द रिफॉर्म्स हैव टू हैपन इनसाइड. नाउ बी आर अंबेडकर, आई वुड कंसिडर बी आर अंबेडकर एज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट लीडर ऑफ यू नो इंडिया, स्पेशली बिकॉज द बैकग्राउंड यू केम फ्रॉम. आप एक पढ़े लिखे एजुकेट फैमिली से आते हो, यू बिलोंग टू अ हायर कास्ट, ऑटोमेटिकली आपको एक यू नो एक प्लेटफॉर्म मिलेगा. बट समबडी हु इज एजुकेटेड, यू नो, हु हैज अ गुड, यू नो, हु हैज मल्टीपल डिग्रीज एंड नॉलेज फ्रॉम टॉप कॉलेज ऑफ द वर्ल्ड, यू नो, एरियाज ऑफ इकोनॉमी, एरियाज ऑफ पॉलिटी, एरियाज ऑफ हिस्ट्री, एरियाज ऑफ लॉज, एंड ही केम टू इंडिया एंड ही सॉ डिप्रेस क्लासेस. ही बिकेम द लीडर ऑफ डिप्रेस क्लास लेट 20s. यू नो, ही अग्रीड टू पूना पैक्ट बाई विच डिप्रेस क्लास वर गिवन रिजर्व्ड सीट. ठीक है, रिजर्व्ड सीट. लेटर ऑन उन्होंने पार्टी स्टार्ट करी, ऑल इंडिया शेड्यूल फेडरेशन स्टार्ट किया, एंड देन यू नो ही बिकेम द रैलिंग पॉइंट. हाउएवर इलेक्टोरल आउटकम इतना नहीं था बिकॉज मोस्टली दलित्स और सो पीपल वर विद बीजेपी ओनली, मेजोरिटी जो है बीजेपी सॉरी कांग्रेस ओनली, मेजोरिटी जो है कांग्रेस के साथ ही थे. सिमिलरली मेनी अदर यू नो डिप्रेस्ड और यू कैन से एससी लीडर्स केम, जगजीवन राम यू नो बिकेम जो कांग्रेस लीडर थे, ही स्टार्टेड खेत मजदूर सभा, डिप्रेस क्लास लीग. तो इस तरह से चीजें स्टार्ट हुई. फिर इनके जाने के बाद रिपब्लिकन पार्टी का कंसेप्ट आया इन महाराष्ट्र, सो रिपब्लिकन पार्टी केम. ठीक है, उस साथ जो दलित पैंथर्स का कंसेप्ट आया, दलित पैंथर्स, सो दे वर लिटिल एक्सट्रीम एंड दे स्टार्टेड, उन्होंने एक अलग अपना टेक्स्ट बनाना स्टार्ट किया. दे सेड दैट व्हाट इज द बेसिस फॉर डिवीजन, एक्सप्लॉयटेशन का बेसिस क्या है, क्या रिचुअल्स हैं, मनुस्मृति है, या फिर हिंदू जो लिटरेचर है वो है. सो व्हाई डोंट वी क्रिएट अवर ओन लिटरेचर जो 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 हम हमारी सोच को जो है लेजिटिमाइज करता हो. सो दलित पैंथर्स आए. ये अलग बात थी कि यू नो इनके बीच भी बहुत सारे छोटे छोटे ग्रुप बन गए एंड दे कुड नॉट कम टुगेदर. लेटर ऑन द इन यूपी इन लेट 80s, सो वी हैव बहुजन समाज पार्टी मूवमेंट स्टार्टेड. बहुजन समाज वो जो स्टार्टेड बाई कांशीराम, लेटर ऑन इट वॉज कैरिड फॉरवर्ड बाई यू नो मायावती, यू नो. तो अभी आप भीम आर्मी देख रहे हो. तो ये सारी चीजें, दीज आर समवेयर दे रिफ्लेक्ट दैट सोसाइटी में प्रॉब्लम्स हैं, डिविजन्स हैं, देर इज अनरेस्ट इज देयर. But only thing is that now the assertion of Dalit identity has become more normal. It has become come to the top. Aur wo jo pehle oppression tha, jo suppression tha, that has started changing. Aaj normally people don't have a problem, but aaj problem tab hota hai when there is a case of marriage of a high caste Dalit woman by a Hindu man, or a Hindu boy, a Dalit man marrying a upper caste man. So, ये सब जब प्रॉब्लम्स होती हैं तो वहां पर आप देखने को मिलता है कि वॉयलेंस क्रिएट होता है, या फिर यू नो यू नो डाउ ऑन क्या कहते हैं ऑनर किलिंग होती है. तो ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं. तो सोसाइटी में ऐसा नहीं कि आज भी नहीं है, इट इज स्टिल देयर. ओके, नाउ कमिंग टू द डिमांड्स ऑफ हरिजन, एज आई सेड देयर आर टू मेन लीडर्स, वन इज बी आर अम्बेडकर, अदर वॉज यू नो सॉरी गांधी जी. सो बोथ द लीडर्स हैड देयर ओन अप्रोच. महात्मा गांधी हैड यू नो inward approach. He talked about social reform within Hinduism. इन्होंने within Hinduism को reform करने की बात कही. इन्होंने कहा कि जो problem society में है, उस problem को confront करने के लिए आपको अनवर देखना पड़ेगा, and you have to resolve society from within. On the contrary, जो हमारे and महात्मा गांधी also believed in village-based society. उन्होंने कहा कि India lives in villages, so village-based ग्राम स्वराज ही approach होगा. Let's focus on village-based development. तो वो basis बनना चाहिए. On the contrary, जो हमारे अंबेडकर साहब थे, अंबेडकर साहब का view एकदम opposite था. He believed that social emancipation या eradication of caste system तभी होगा जब Hinduism, क्योंकि उन्होंने कहा कि Hinduism में reform होना impossible है. So he talked about social eradication, he talked about social emancipation, he talked about कि Dalits have no place, you know, because this exploitation will continue. He said that village is the place जहाँ चीजें start होती हैं. तो उन्होंने कहा industrialization होना चाहिए, urbanization होना चाहिए. इंडस्ट्रियलाइजेशन करिए, अर्बनाइजेशन करिए, विलेज बेस्ड सिस्टम को ही खत्म करिए. दैट वाज व्हाट ही सपोर्टेड. इनफैक्ट बाद में ही सेड दैट यू नो ही बाद में दे उन्होंने कहा कि हम रिलीजन क्यों ना चेंज कर लें, बिकॉज ही फेल्ट कि द ओनली वे इज टू व्हाई डोंट वी इंटायर दलित कम्युनिटी चेंज देयर रिलीजन. और वो चेंज करेंगे कहाँ जाएंगे, आप बुद्धिज्म में जाएंगे, बट ही चोज बुद्धिज्म. इनफैक्ट बुद्धिज्म के अलावा यू नो सिखिज्म को भी, या इस्लाम, या फिर क्रिश्चियनिटी, वो भी ऑप्शन थे. बट उसमें क्या था कि जब आप बुद्धिज्म में जाओगे तो आपको अपना रिजर्वेशन का बेनिफिट ले सकते हो, बट इफ यूर अ दलित बिकम्स अ यू नो मुस्लिम देन रिजर्वेशन का बेनिफिट आप नहीं ले सकते हो. सो ये कुछ प्रोविजंस थे.
सो मे बी दैट वॉज द रीजन वाई द यू नो दे ज्वाइन बुद्धिज्म. तो इस तरीके से हुआ कि ऑलमोस्ट इन लेट इन 1955 or 56 यू नो दैट हैपेंड. सो कन्वर्जन ऑफ डॉक्टर बी आर अम्बेडकर लॉन्च्ड अ ड्राइव टू मास कन्वर्जन ऑफ बुद्धिज्म. सी ऑल्सो कन्वर्ट टू क्रिश्चियनिटी इन इस्लाम. बहुत सारे लोग कन्वर्ट हुए. और यही नहीं हुआ, ही वॉज सो नॉलेजेबल एरुडाइट पर्सन. मुझे ऐसा लगता है कि लेटर ऑन इनका ड्यू रिकॉग्नाइज जरूर किया गया इंडियन सोसाइटी में, बट आई थिंक ही शुड हैव गॉट हिज ड्यू इन द बिगिनिंग इटसेल्फ एज अ पर्सन हु यू नो बिकेम हु लेड टू द बेसिस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. दैट टू अ कॉन्स्टिट्यूशन ही वॉज द चेयरमैन ऑफ द ड्राफ्टिंग कमिटी. ही वॉज द फर्स्ट लॉ मिनिस्टर ऑफ इंडिया. एंड इनको पहले मतलब सी यू हैव टू अंडरस्टैंड द बैकग्राउंड. कोई एक छोटे से गांव से कंजर्वेटिव एरिया से आके कहीं ऊपर पहुंचता है और एक कोई एक रिलेटिवली एक प्रॉस्परस फैमिली से आता है. बोथ दोनों की जो स्टोरी है बहुत अलग अलग है. एंड हेंस यू हैव टू गिव मोर क्रेडिट टू सच पर्सन हु हैज कम फ्रॉम सच अ बैकग्राउंड जहाँ पे कास्ट बेस्ड एक्सप्लॉयटेशन एक महार कम्युनिटी से आप आए थे. तो यहाँ पर एंड देन ही सॉर्ट ऑफ अ इंडिया, मॉडर्न इंडिया, लिबरल इंडिया, अ इंडिया जहाँ कॉन्स्टिट्यूशन रूल विल ड्राइव, द रूल ऑफ लॉ चलेगा, आर्टिकल 15 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जहाँ पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा based on religion, race, caste. Article 17, it talked about abolition of untouchability. Untouchability को हम abolish कर देंगे. So ऐसे provision आए. Later on, many laws and legislation scheme, laws आए so that the laws में social change हम लोग लेके आए through laws. And these social change जो हमको लाना है, they'll occur directed social change. Because आपको पता है कि society में change within लाना मुश्किल है, तो क्यों ना हम law के through change आए. People will eventually accept it. So laws and legislations, you know, were brought in. Social change की बात हुई, directed social change की, where protection of civil rights, 1976, जहाँ पर अगर आप दलित का या फिर you know if you are doing something against them, so there are provision of stringent punishment, appointment of officers, special courts का provision आया. Eventually, SCST Prevention Atrocities Act 1989, यहाँ पे scheduled caste, scheduled tribes के against अगर आप if you are using caste based slurring भी use कर रहे हो, if you are if you are ensuring कि उनको basic चीजों का access ना हो, common village pond का या इसका या temples का. So it was more about giving special protection, rights to victims, fast इनके लिए special courts बनेंगे, ठीक है ना, special courts बनेंगे. और उस special court से एक fast track delivery होगा. Bail, there are no concept of bail. अगर आपके ऊपर जो है हरिजन act लग जाता है तो आपको bail भी मिलना बहुत मुश्किल होती है. The idea behind such strict law is so that जो exploitation है वो खत्म हो जाए, ठीक है. सो देन रिजर्वेशन वॉज गिवन. रिजर्वेशन वॉज टू इंश्योर कि एक तो इनका रिप्रेजेंटेशन हो. रिजर्वेशन कैन नेवर बी, देखिए बहुत सारे लोग रिजर्वेशन को कहते हैं. सो एज अ पर्सन वी ऑल नो दैट कि डिफरेंट लोगों को रिलीजन का अलग अलग सॉरी रिजर्वेशन का अलग अलग बेनिफिट है. दैट इज ट्रू. बट रिजर्वेशन का एक बेसिस भी है. रिजर्वेशन इज नॉट अबाउट इक्वालिटी. यू कैन नॉट इंश्योर इक्वालिटी. अगर गवर्नमेंट जॉब हम बात करते हैं तो हार्डली 3% 2-3% jobs, even 2-3 भी नहीं, almost 2% of jobs are government jobs. So 2% ही government jobs हैं. So the only thing was that what we found in the beginning that the jobs in India were mostly taken by one social group or based on upper caste. Why? Because they had access to education. So automatically job उनको मिलेगी. Then it was believed that representation हमको करना पड़ेगा. So reservation में हम क्या करेंगे? हम every group को who have been deprived, especially SC, STs, you know, OBCs later on, OBC movement start हुआ. और आज हमारे यहाँ almost 50% reservation है based on the caste, and of course 10% reservation is based on economic basis. So ये the idea behind is to ensure representation. We all know that equality cannot come through reservation, because reservation में government job बढ़ेंगी नहीं, कमी होने वाली है future में. But at least representation जब होगा, so there will be feeling that you know within that government everybody is represented. First thing. Second is how do you attain equality? एक society के अंदर problems को कैसे attain करें? The only way is development. Only way is prosperity. Only way is economic growth. Only way is job creation. Only way is all round development. Only way is balanced regional development. जब ये सारी चीजें होंगी, automatically ये जो problems हैं reservation की वो कम हो जाएंगी. इसका effect कम हो जाएगा. अगर आप Delhi में रहते हो या Mumbai में रहते हो, हम लोग government job के लिए compete कर रहे हैं, ठीक है? Maybe there. But let's say you are living in Mumbai, you are living in Delhi, and you get good education, and you don't want to go, if you don't want to go for private job, then it hardly matters, as you don't want to go for government job, so it hardly matters कि आप क्या हो. आप government job के लिए अगर नहीं fight कर रहे हो, तो आप private में अपनी merit के साथ आपको job मिलेगा. The caste thing
या रिजर्वेशन का कोई मतलब ही नहीं है आपके लिए, बिकॉज देर इज नो प्राइवेट रिजर्वेशन कॉन्सेप्ट इन, देर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइवेट रिजर्वेशन इन द प्राइवेट इंडस्ट्रीज. सो इट इज अ मेरिट बेस्ड सोसाइटी. तो हमें एक मेरिट बेस्ड सोसाइटी बनाना पड़ेगा, और उस मेरिट बेस्ड सोसाइटी में एजुकेशन शुड बी गिवन. यस, एक्सेस ऑफ एजुकेशन वो यूनिफॉर्म नहीं है. सो रिजर्वेशन यू नो वाज स्टार्टेड एज अ बेसिस टू इंश्योर रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल सोशल ग्रुप्स हु आर सो फार नॉट रिप्रेजेंटेड इन सोसाइटी. सो उनका रिप्रेजेंटेशन अभी तक नहीं हुआ है. सो लेट्स ब्रिंग देम, लेट्स एड देम टू सोसाइटी. एंड दैट वॉज इट, नॉट ओनली इन द एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बट जॉब्स इन लेजिस्लेचर्स. And that reservation was only for 10 years. बाद में reservation जो है वो बढ़ाते बढ़ाते गए और अब तो almost permanent हो गया है. Today we, the reservation has become a new kind of एक तरह से basis बन गया है. Parallely, but SCSTs are even today, अगर हम आज की बात करते हैं, so they are most vulnerable, they are most poor in India. Even today, they are most poor, ठीक है, they are most vulnerable. आज भी जो manual laborers हैं, वो maximum यही लोग हैं. आज भी जो कैजुअल लेबर्स है, देयर मैक्सिमम फ्रॉम एससीएसटी ग्रुप. आरबी जो एक्सप्लॉयटेड लॉट है, देयर आर फ्रॉम एससीएसटी. एससीएसटी जो कम्युनिटी है, इनका एम्पावरमेंट ऐसा कि ऐसा नहीं कि नहीं हुआ है, बट सबका नहीं हुआ है. इट हैज, इट इज नॉट इंक्लूसिव. सो वन ऑफ द रीसेंट लॉज इज मैनुअल स्कैवेंजर्स. मैनुअल स्कैवेंजर्स क्या है? तो हमारे यहाँ ड्राई लैटरिन को साफ करना हो, सीवर साफ करना हो, नाला साफ करना हो, वो कौन करते हैं? मेनली दे आर कॉल्ड मैनुअल स्कैवेंजर्स. And they are mainly from the lower caste groups, especially Dalits. Because traditionally, ये काम यही लोग करते आए हैं. And generation wise, वो pass हो रहा है. Education नहीं है, resource access नहीं है. There is a vicious cycle of you know lower income you know opportunity. आप उसमें फंसे हुए हो. So it was believed that why don't we prohibit them in this law provision? So law prohibits manual scavengers, manual cleaning. Prohibit करता है. At the same time, law also talk about. There are lakhs of such people. यहाँ पे एक दो लाख नहीं है, लाखों लोग हैं जो मैनुअल स्कैवेंजिंग करते हैं. तो लॉ ने ये भी कहा कि इन मैनुअल स्कैवेंजर्स को हमको रिहैबिलिटेट करना होगा, जॉब देना होगा, इनकम देनी होगी. बट स्टेट हैज फेल्ड इन दिस प्रोसेस. ओके, सो तुषार विल कम टू दैट. वेलकम. सो तुषार हैज अ क्वेश्चन ऑन सर्टेन रिजर्वेशन. हम क्लास के बाद इसको ले लेते हैं. ओके, सो मैनुअल स्कैवेंजिंग, देन SCST प्रिवेंशन अट्रोसिटीज एक्ट 115 में अमेंडमेंट किया गया. The provisions were made more stringent. New areas were added. The only way was to ensure कि जो SCST या कुछ तरह का exploitation है वो जो खत्म हो जाए. Parallely, economic empowerment, social empowerment, economic empowerment, educational empowerment, political empowerment तो पहले से ही हो गया. Political empowerment the day India got universal franchise, जहां सबके पास बराबर अधिकार है वोट देने का, वो वहीं पे आ गया. But economic empowerment is about ensuring that आपका पहले कैसे हुआ, एक तो ब्रेकडाउन और जजमानी सिस्टम हुआ, डीलिंकिंग कास्ट विद ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन, एंटी पॉवर्टी जो है प्रोग्राम्स आए, रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम्स, मनरेगा हो गया, या फिर यू नो रूरल लाइवलीहुड मिशन आ गया, या एजुकेशन या हेल्थ बेस्ड स्कीम्स आ गई, या पेंशन आ गया, या सब्सिडीज आ गई, रूरल इनकम जनरेटिंग स्कीम्स सच एज सब्सिडीज एंड लोन फॉर डेयरिंग एंड गोट रियरिंग. तो ये सारे स्कीम्स से भी बेनिफिट मिला. We have today, आज हमारे लिए ट्राइफेड है, ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए. वी हैव प्रोविजन फॉर बहुत अलग अलग जो है यू नो प्रोविजन है, जहाँ स्कीम्स हैं, फंडिंग्स हैं, विच आर मेनली विच मेनली केटर टू द लोअर इनकम ग्रुप, स्पेशली शेड्यूल ट्राइबल शेड्यूल कास्ट. कमिंग टू द लेवल ऑफ क्या उसका इम्पैक्ट हुआ है, वेल नॉट टू द लेवल वी शुड हैव एक्सपेक्टेड, बट डेफिनेटली थिंग्स हैव चेंज्ड रिलेटिवली यू नो व्हाट दे वर अर्लियर. ठीक है, तो प्रोविजन ऑफ हाउस साइट इन विलेजेस, अभी हम दलित में जो है दलितों को अलग से घर दे रहे हैं. हाउ डू वी 73rd एंड 74th अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन का हुआ, इसमें क्या हुआ कि दीज पीपल गॉट रिजर्वेशन इन द विलेजेस, प्रधान में हो या फिर पंचायती राज सिस्टम में हो, तो यहाँ रिजर्वेशन आना स्टार्ट हुआ. दैट लेड टू मे बी अ न्यू फेज ऑफ दलित असर्शन ऑफ देयर आइडेंटिटी एंड पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, सोशल एम्पावरमेंट, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट. तो ये प्रोसेस यू नो राइट सिंस इंडिपेंडेंस इज गोइंग ऑन. So we have so many schemes जहाँ पर SC driven approach रहता है. The idea is to uplift it. आपको poverty कम करना है, लेकिन आपको पता है कि if you work specifically for ST या SC, poverty अपने आप कम हो जाएगी. Because even today the majority of the poor people are from SC and ST. अगर आपको education पे काम करना है, आप directly SC ST पे काम करो, आपका woman का या men का automatically problem जो है काफी हद तक resolve हो जाएगा. Because majority is problem is there. Okay. So coming to the critical evaluation, क्या इस effort से, initiative से, because today अगर आप देखोगे SC ST development fund है बजट में, lakhs of crore हम invest करते हैं.
So yes, overall position has improved. The process of social and economic change, industrialization ho gaya, employment, urbanization, this all has led to change in this economic social strata. और अब जो है क्लास बेस्ड सिस्टम जो है अर्बन एरियाज में स्टार्ट हो गया है. जहां तक रूरल एरियाज की बात है वहां पहले से काफी चीजें बदल गई हैं. रिजर्वेशन हैज ऑल्सो ब्रॉट सम चेंज बट इट हैज मार्जिनल इम्पैक्ट. ओके, कन्वर्जन ऑफ स्ट्रेटजीज जो आपने डिवेलप इज डिबेटेबल. कई को लगते हैं कन्वर्जन से चीजें हुई हैं बट इट इज नॉट एंटायरली देयर बिकॉज इवन इफ यू कन्वर्ट यू कैरी द कास्ट सिस्टम विद यू. सो दैट इज अनदर एरिया विच आई फील इतना इम्पैक्ट नहीं हुआ है. The only way is to that society. आज हमें तुम्हें शायद इतना फर्क नहीं पड़ता है. We are more liberal because of the education we have got. Urban areas में रहते हो फर्क नहीं पड़ता है. Rural areas में that degree has come down and maybe things are changing and hence I believe probably in coming decades ये चीजें और improve हो जाएंगी. ठीक है. However, reservation of SCs in legislatures has some effect. Representatives have taken issues and concern of their constituents. Today we live in a democratic society, open society जहाँ पे caste-based violence, community exploitation को सामने आता है, उस पर डिस्कशन होती है, उस पर डिबेट होता है एंड हेंस वी आर एबल टू क्रिएट अ मोर यू कैन से मोर कंडीशन एनवायरनमेंट फॉर डेवलपमेंट ऑफ द वल्नरेबल सेक्शंस बेटर. हमारा कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन हो या फिर पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन की पॉलिसी हो या फिर रिजर्वेशन की पॉलिसी हो, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं इफेक्टिव है. यस, लॉट ऑफ पीपल हैव अ क्वेश्चन ऑन रिजर्वेशन. वेल, आई पर्सनली बिलीव दैट रिजर्वेशन शुड बी मोर इंक्लूसिव. हमारे रिजर्वेशन एससी एसटी के रिजर्वेशन में एक प्रॉब्लम ये है कि रिजर्वेशन जो है वो इंटर जनरेशनल पास होती है. सो अगर मैं एक दलित हूं एंड आई बिकम एन आईएएस ऑफिसर, माय सन आल्सो हैज एक्सेस टू यू नो बिकम एन आईएएस ऑफिसर थ्रू द सेम रिजर्व कोटा. बट आई पर्सनली बिलीव दैट कि वो इंटर जनरेशनल पास नहीं होना चाहिए. इट शुड बी गिवन टू न्यू पीपल बिकॉज समबडी हु हैज गॉट दैट अपॉर्चुनिटी. तो अब क्या हो रहा है, देयर इज अ ओबीसी मिडिल क्लास, देयर इज अ दलित मिडिल क्लास. और ये जो दलित मिडिल क्लास है यही इसका फायदा उठा रहा है. ये दलित मिडिल क्लास पॉलिटिक्स को भी कंट्रोल करते हैं और दलित दे कंट्रोल द गवर्नमेंट जॉब्स एज वेल एंड देयर यू नो पोस्टेरिटी, देयर चिल्ड्रन, देयर फ्यूचर, वो यू नो एंड दे वांट स्टेटस को, वो चाहते हैं स्टेटस को रहे सो दैट थिंग्स कैन बी कैरिड आउट फॉर देम. सो दैट इज वेयर द प्रॉब्लम इज. सो कमिंग टू द बेनिफिट्स ऑफ रिजर्वेशन, वी ऑल नो दैट पीपल हु हैव ऑलरेडी अक्वायर्ड इकोनॉमिक एंड सोशल एडवांटेजेस, एजुकेशनल एडवांटेजेस आर गेटिंग द बेनिफिट अगेन एंड अगेन. Poor disadvantaged SCs are still in poverty and backwardness. And there is also a feeling, reservation jab hota hai, toh there is an animosity in society. Because people who do not get reservation or who do not get access to job opportunity because of reservation basis, then there is a, ek unko lagta hai ki merit-based society ka kahin na kahin gap hai. But I personally believe that agar reservation ki policy mein ab thoda change karna chahiye, jahan pe the idea should be how do we make reservation more inclusive. A person in urban area, relatively from higher caste, won't mind if somebody from a lower, from a village, from a lower income group person, from a very, very difficult background, gets the opportunity. So problem nahi hai. But two people at equal level in terms of opportunity, dono urban education mila hai, achhi family se hai, one is from X caste, another is from Y caste, and that unke beech agar discrimination hota hai religion ka, to problem hai. Again, it is a debatable issue because intellectuals have different views on that. But as a person, at my level, I believe that reservation should be ensured that reservation jo intergenerational na ho, usko aur reform karne ki zarurat ho, taki jo have-nots hain, jo real have-nots hain, unko uska opportunity jo hai mile. People who have got benefit maybe once and twice should give the opportunity. Unko khud wo opportunity chhodke, inko dena chahiye, jo ki kehna, jo ki mushkil hai. So that is also the problem that we witness. Ek to ye hai. Dusra hai OBC. OBC is other backward caste. Now, ओबीसी मूवमेंट भी स्टार्ट हुआ एज वी डिस्कस, आपको याद होगा लैंड रिफॉर्म्स में. लैंड रिफॉर्म्स में द टेनेंट्स वर मोस्टली ओबीसीज और ये टेनेंट्स मोस्टली ओबीसीज थी और टेनेंट्स के लिए जो काम कर रहे थे दे वर मोस्टली दलित. ठीक है, तो इनका एम्पावरमेंट तो आज भी नहीं हुआ है. ये टेनेंट्स गॉट द बेनिफिट ऑफ लैंड रिफॉर्म एंड दे बिकम न्यू लैंडलॉर्ड्स और ये नए लैंडलॉर्ड बने. दीज आर पीपल हु वर वर्किंग हार्ड. थ्रू दिस प्रोसेस दे एक्वायर्ड इकोनॉमिक वेल्थ. ठीक है, इकोनॉमिक वेल्थ हुआ, देन दे वर एबल टू गेट, दे ऑर्गेनाइज देम ऑन पॉलिटिकल लाइंस. फिर बाद में पॉलिटिकल एक मोबिलाइजेशन हुआ इनका. नाउ कमिंग टू द नंबर्स, इनके नंबर्स हमेशा ज्यादा थे. ठीक है, एंड थर्ड इज दैट इज हाउ दे ब्रॉट रिजर्वेशन सिस्टम. जब वो पॉलिटिकली फ्रॉम द 1960s में, लेट 60s में आप ओबीसी पॉलिटिक्स का जो है का जन्म हुआ. न्यू
leaders within the Congress, they found an opportunity and they felt that within Congress unka growth nahi hai, and they felt that why don't we create political parties based on the caste I have, and that is how I'll be able to mobilize the masses which are from my caste. So caste as a process, ek tarah se caste reform ki baat ho rahi hai, but within caste, a caste identity hona, a caste consciousness hona, uska process aur tezi se badhna, and that leading to mobilization, taking political power, and then bring reservation, that started. And this was mainly the OBC movement. Ab OBC movement aur SCST movement mein bahut farak hai. Dekhiye, SCST ka jo movement tha, it came with a reservation, then jobs mein relatively economic empowerment hua, then they galvanized, aur fir wo political level par they started, you know, getting more organized themselves. Yahan pe ulta hua, these people had economic wealth, through economic wealth, because of the preponderance in number, inke number jaate the, unhone politically mobilize kiya apne aap ko, these people became dominant caste. Yadav ya Ahir keh lijiye in UP and Bihar, Reddies, Bokaligas, Lingayats, across India, Khambams, ye alag alag India mein, alag alag states mein, alag alag log, Jat jo ho gaye, to ye alag alag level pe aapko ye dekhne ko mila, the OBC reservation happened. So ye other backward caste ka jo hai process, inki politics start hui late 60s ke baad. To 70s mein ek BP mandal, ek mandal commission report aayi, and जो है बीपी मंडल ने रिपोर्ट पुट की, एंड ही सेड दैट रिजर्वेशन शुड बी गिवन टू ओबीसीज आल्सो. अभी तक सिर्फ एससी एसटी को रिजर्वेशन मिला था कॉन्स्टिट्यूशनली जो है हमने जो है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके हमने संविधान में नए प्रोविजंस डाले और रिजर्वेशन को का उसका एक्सेस का या प्रोसेस जनरेट किया. नाउ दीज आर द पीपल हु बिलोंग टू अ लोअर कास्ट बट दे वर रिलेटिवली प्रॉस्परस, एंड विद इन द क्लीन कास्ट इनका जो है प्रोविजन था. शूद्रास भी थे, एंड बट अगेन ये बहुत ब्रॉड है, बिकॉज ये जो कास्ट का जो चार व्यवस्था है उसके बाद जो है अनटचेबल है, ये अपने आप में भी बहुत इसमें डाइवर्सिटी है. तो कास्ट, सब कास्ट और बहुत सारा, ये इट्स अ कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, बट द पीपल हु आइडेंटिफाइड देम नॉट एज दलित बट दे आर स्टिल बैकवर्ड वर अदर बैकवर्ड क्लास. तो ये मंडल कमीशन बना अंडर जनता पार्टी गवर्नमेंट 1979 बाई पार्लियामेंटेरियन कॉल बीपी मंडल, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल. एंड बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल ने यह कहा कि ओबीसी को भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए, एंड द बेसिस ही सेड दैट इकोनॉमिक, सोशल एंड एजुकेशनल इंडिकेटर शुड बी यूज टू डिटरमिन बैकवर्डनेस. बाद में क्राइटेरिया सोशल एंड एजुकेशनल बैकवर्डनेस को ही क्राइटेरिया माना गया और उसी के बेस पर रिजर्वेशन का बेसिस बना. ठीक है, सो सोशल एंड एजुकेशनल बैकवर्डनेस शुड बिकम द बेस फॉर रिजर्वेशन. तो फिर ये ओबीसी का, और इन्होंने कहा ओबीसी का, बिकॉज रिजर्वेशन के लिए आपको यही बताना होगा कि भाई आपका नंबर इतना है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, बट आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, तो वो इस बेस पर आपको रिजर्वेशन मिलना चाहिए, बिकॉज दीज पीपल आर ऑल्सो इनएडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड इन द गवर्नमेंट जॉब्स और लेजिस्लेचर्स और पार्लियामेंट व्हाटएवर. तो कमीशन ने कहा कि ऑलमोस्ट 52% ऑफ इंडियंस आर ओबीसी. नाउ दिस क्वेश्चन या ये डेटा आप क्वेश्चन कर सकते हो, बट एक्चुअली इन्होंने कहा कि ये डेटा वी डोंट हैव. तो सिंस हम लोग जब सेंसस करते हैं तो सेंसस 10 ईयर का एक्टिविटी होता है, बट इसमें डेटा कास्ट बेस हम कलेक्ट नहीं करते हैं, सिर्फ दोनों कास्ट बेस कलेक्शन डेटा. बट 1931 में जो ब्रिटिशर्स में सेंसस हुआ था, दे कलेक्टेड द डेटा फॉर कास्ट, और जब उन्होंने कास्ट बेस डेटा कलेक्ट किया था, देयर यू नो दे सेड दैट 52% आर ओबीसीज, और उसी को एक्सट्रापोलेट किया 1980 में. नाउ दैट नंबर शुड हैव चेंज, that was not the right way, and that way so 27% reservation was asked for OBC. Aur baad mein OBC reservation became reality when VP Singh became the prime minister. He is also unko ye bhi kaha jata hai ki backward ke masiya the and all, so that is how it came. But mandal commission has always been criticized that the data on which the reservation was given was the methodology was incorrect and weak database, and there have been multiple criticism ki bhi aap western notion of caste ke base par aap kar rahe ho. But that is how Mandal Commission ke base pe reservation aaya, and the reality of today is that almost 50% of India's population, 50% ka Supreme Court ne cap lagaya, fir government ne fir amendment karke economic base pe reservation ka provision create kiya. So today 60% of India mein hamara reservation ka basis jo hai. So that completes the the untouchability and the OBC politics. Okay, so that completes today's lecture. Now I'll take some questions now.